ठीक है, लाइव स्टार्ट हो गया इवेंट। अच्छा, अभी जैसे जैसे लोग आते जाएंगे तो पता चलता रहेगा कितने लोग आ रहे हैं। अभी शो नहीं हो रहे मेरे पास। वैसे शो होंगे ना आपके पास, बल्कि मेरे पास भी होंगे शो। तो शो नहीं हो रहे, देख लेते। एक मिनट, एरर आ रहा है इसमें। बैड क्वालिटी फेल टू नेटवर्क इस सेंड पे भी लाइव, था। ठीक फेल टू सेंड लाइव कमांड। जी आ गया, आप ऑनलाइन आ गए। तो ये मैंने बताना जनाब, दिस इज द चैनल। इफ यू वांट टू ट्रेस बैक अगेन टू सी व्हाट आई हैव प्रेजेंटेड, आई हैव ऑलरेडी रिकॉर्डेड द लेक्चर्स, सो यू कैन सी दीज फोर लेक्चर्स ऑलमोस्ट व्हाट इज अवेलेबल इन दिस। आई विल ट्राई टू लेट यू अंडरस्टैंड टुडे लाइव सेशन में, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। सर आप लाइव है, आप स्टार्ट करें। मैं स्टार्ट किया बंद में, तो मेरी आवाज़ जा रही है ना। जी आओ। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हम फॉर्मली स्टार्ट करते हैं सेशन, तो ओवर टू डॉक्टर उस्मान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। टुडे आई हैव दिस अपॉर्चुनिटी टू लेट यू अंडरस्टैंड व्हाट जैकार्ड इज एंड हाउ वी कैन यूज विद यूजिंग दिस सॉफ्टवेयर वी कैन डिजाइन जैकार्ड डिजाइंस फॉर फ्रॉम दिस सॉफ्टवेयर। आई विल गो थ्रू डिफरेंट टॉपिक्स। लेट मी फर्स्ट इंट्रोड्यूस यू अबाउट द सॉफ्टवेयर। दिस इज द सॉफ्टवेयर वेबसाइट। इट इज हेयर एट www.orhane.eu/win/apaint.msi। यू कैन ऑल्सो टेक पिक्चर एंड फ्रॉम दिस यू कैन गेट द लिंक ऑन योर मोबाइल फोन और मे बी अदर डिवाइसेज, सो यू कैन डाउनलोड द लिंक एंड यू कैन ऑल्सो गेट दी हेल्प फाइल्स फ्रॉम दिस वेबसाइट लिंक। Even if you open the website, the software from the help menu, you can also get this instruction manuals and the how you can work on the software from here. So, what I will present here today, I have already recorded in my lectures. So you can go to this YouTube channel. Its name is Fabric Technology. One of the list of playlist over here is Jacquard Weave Design. In Jacquard Weave Design, there are four lectures. So almost everything I will go talk about today is already available here. So now let's get started and we will talk about little about Jacquard. We will go along with these topics. First, we will try to understand what Jacquard is, its working. We will take an example of card punching. Then we will shift to the actual digital designing for today's electronic Jacquards. And then I will go with the along with the software and I work out an example for you how you can do on it. First, we will only see the designing part. Then we will see the machine configuration part afterwards. So what Jacquard is actually. So Jacquard basically is the weaving machines. The weaving machine can work in cyclic motions. Our weaving machine works cyclically. You see the warp threads are over here in blue. The warp thread splits, and the splitting of warp thread is called shedding. Then there is the weft insertion mechanism. Over here you can see that bobbin is inserting weft. So then there is the beat up. You see this brown reed that drag this weft to the
Felloflaw, the place where fabric start making, start producing. So these three motions cyclically works to make fabric. Out of this shedding, we can have different type of shedding. So one of the way is called Jacquard shedding. So this Jacquard shedding cause this shedding to happen, that is splitting of the bark. So we control this shedding with the help of our Jacquard motion. Here is an illustration. I should go into full screen mode to see it. So in this here in animation, you can see here is our frames. This brown this brown cords. This is our this six number saddle wires. The saddle wires can move upward or downward. Our Jacquard system lift them upward, otherwise spring brings them downwards. So this shedding is done by Jacquard. And how it is done, these hooks are attached with the cords, and cords are attached with this hooks. So heddle, cords and hooks, they are combined together, and hooks can be move upward with the help of these knife. Green one is the knife. So knife can take this hook upward, so all warp threads goes up, otherwise they come down because of spring. But how this how the engagement of this knife and hook is is materialized is, we have over here as a rectangular prism that pushes these needle which are engaged with the hooks. If this needle push the hook, it does not engage with this knife, and the threads remain downwards. But if it get engaged with this green knife, the hook will be pushed upward, and this pushing upward cause the threads to go in the upper line, that is opening of the shed. So how Jacquard work, the hooks bring this warp upward, otherwise they stay downward. This upward and downward movement is the only thing that is actually done by Jacquard shedding. So here is another example that this punch card are like this. These punch card are introduced turn by turn for every weft, and they press this needles. If needle is get pressed, the corresponding hook and the harness and the cords and the heddle wire will remain downward. If there is a hole in it, the needle will not be pushed, and when needle will not be pushed, then it will be raised by these hooks. So in short, a hole in the cord cause the thread to lift, and blank will cause not to lift. So we can say that if we make a hole in the cord, we can lift the thread, and if it does not make a hole, it will cause the thread, corresponding thread, to remain downside. So in other way, by punching a card for every weft, we can restrict the movement of our warp threads go up or downward by keeping this blanks or holes in the card. So each cord, if this harness cord is attached to one warp thread, one heddle wire. You can see a schematic over here. So in this schematic, you can see this is the rectangular prism. It has hole. The cord can be reduced over here, and these are the needles. Then, in short, we can summarize that every hook is attached to one warp thread by heddles and by cords. So one. As many number of threads we want to control from for the Jacquard, as many hooks must be there in our Jacquard. So big Jacquard will have more hooks. We can control more threads. We can make more wider fabrics with more densities. And when we have less hooks, our density will be less, or our size of the or width of the fabric will be less. So each warp hook control one warp. So should remove the sound from this slide.
Okay, in this slide you can see that now in the previous slide I showed a mechanical jacquard, the old jacquard that use card punching to be used, card to be used and punched and used in the systems. But in newer jacquard we control them electronically. How we control them? We have a electromagnet system. That electromagnet system let engage our hooks with the knife. These are the knife, the red and blue are the two knives. So we can engage our hooks with these knives. If the hook is engaged, it lifts it and corresponding thread will go in upper shed. So this is a view of a jacquard. Jacquard engine is upward. This is a view of inside of a jacquard engine. You can see there are a lot of this type of modules. And these modules can be controlled electronically, and this electronically signal transfer to them and they can cause the lifting. So in electronically we can say that we need for each harness cord, for each thread, we need signal either go up or go down. We need a binary signal, zeros and ones signal. I will show you an image over here. Wait a second, I just need to open this file. For mechanical jacquard, we need to have the card, the punch cards. Our harness will be lifted. Otherwise, the bank will cause the bar threads to go down. For electronic jacquard, we need an image. The image is like a binary image, which is black and white. The binary and the black. So if we our this image, if we give image to this jacquard, the jacquard can read from the image and cause the warp threads to go up or downwards. So in old jacquards, we use card punch cards to control our harness of the jacquard. And in newest jacquards, in electronic jacquards, we use a binary image, an image of black and white image. And from this image, the jacquard can read and cause the lifting, that is raising the warp threads or lowering the warp threads. So this is a little introduction about jacquard. Now, I want to show you an example of card punching. Those who know the designing, for example, cards are like these, punch cards are like these. We can make them holes in certain format. For example, there can be an 8 rows, or there can be 12 rows, or even 10 rows, or 16 rows. It depends upon the configuration of the machine, how the machine has been set up. For example, how the setup of the machine, hooks and harness for the old machines, and for the new machines, we need to have how big the machine is. It also have a specific type of configuration. So this has a small harness. So whatever the harness is, then we need to
we need to configure the design accordingly. For example, over here, this is a jacquard which has 24 short rows and 8 long rows, and it can control certain amount of hooks, 24 into 8. If we need to punch a card for a deep design, for example 3 by 112, so we need to punch one card for one weft. For example, over here, there is one up, one down, two up for this weft, first weft. Same is punched over here for the first column. The design will goes from top to bottom. Hook number one is controlling one number thread. Then up to 8 is like this. Then 9 number thread is going over here, and from here to come 16 number thread. Then 17 number is above and 24. Now like this, the configuration is like this. So first is up is over here. Then this down is over here. 2 up is again. And then we repeat this. Pattern of up and down in further next hooks, so that our full fabric width will make this one up, one down, two up in full width of the fabric. For the second pick, we have this card over here that is two up, one down, two up, one down, one up. This one, then we have three up, one down over here, three up, one down, three up, one down, and continue. Then the fourth one is one up, one down, three up, one down, three up. So we will cut the card like this, that black will be the holes that we will make in the card, and white are the blanks that we will left. And when this card will be introduced in our jacquard, having configuration of 8 short rows and 24 short rows and 8 long rows. Each short row have 8 holes in it. This configuration then will match with this card, and we can produce 3 by 1 fill in the fabric of the jacquard fabric. Let me give you another example. This is 5 and 13. This jacquard I increase one more short row over here, 25 into 8. So we can have 200 hooks controlled by this card. You can see one up and four down. This is one up, four down, and then this pattern is repeated everywhere. For the first pick, for the second pick, this card, this is two down, one up, two down, one up, two up, two down, two down, one up, two down, and again. Two down, one up, two down, and again, two down, one up, two down, and this cycle continues to fill up all the card. Then the third one is for the third pick, and the fourth one for the fourth pick, and this one is for the fifth pick. We combine these 4 or 5 cards together, and we will introduce weft by weft each card on our mechanical jacquard, and the fabric will be made from these. So this is a rather simpler example. If we want to do this for using our for our electronic jacquard, we need to produce them an image. For example, we can do this. For example, let's suppose we again have 200 hooks. If we do want to do this for our electronic jacquard, we need to produce an image. For example, we need to produce an image that is, let's suppose, 200 hooks, and we need 5 ends repeat. We need 5 picks, so we will have image like this. And then we can fill this design with a weave. We can fill with the design the weave. I have already made this weave in an image. I will let you know in a second. I should do it.
For example, the views I have stored over here, let's suppose we need to fill a five and setting. Five setting is here. So we can use this setting to in our image like this. So we can use like this. This is the image in parallel to the example that we see over here. This was the example to fill the cart for punching the cart for a mechanical jacquard. If we want to do this the example for electronic jacquard, we need to make a same image like the punch card configuration we see over here. In parallel to that, we need to produce a image like this, and we will save this image. We'll save this image, let's suppose in mechanical jacquard. For example, we'll save this in a loom file. We can use this 5 and 13 image to give it to the machine, our machine, and the electronic machine can make this beep then if we have 200 hooks. So here I summarize just for you in first portion of my presentation that we can use the card punching technique for mechanical jacquard, and we can use an image that have detail of our beep, and we can assign this file, this PNG file, to our electronic jacquard, and the jacquard can make fabric weave this weave into fabric. So now I will go to in detail, more detail of the images. So there are many type of images. Why we use images? We use images because the images are made up of pixels, and pixels are the dots that contain the information of color, and these pixels get together and give meaningful information for an image. But it can be a replacement for warp and weft thread representation. Like you can see, we can make such type of images, and each pixel may be representing one warp or one weft interaction that is up or down, and this up and down information can be translated like you just saw. This up and down information can be translated to a jacquard for lifting or lowering the harness or the warp threads by the you're using the harness. So images are helpful for us to transmit our design information to a jacquard lifting and lowering. But there can be many type of images. There can be a vector images, there can be raster images. For example, JPG, BMP images are raster images. They use pixels, points to illustrate the image. But there can be vector images like SVG, WMF, EPS are the vector images. JPG images consist of small points, pixels. Raster images consist of small points. But vector images consist of geometry and shapes. So we need to have raster images, but raster images are sufficient, not individually sufficient, because they use compression. We need a special type of raster images. For example, lookup table. For example, PNG images can be, or BMP images can be, such type of images that actually do not have the grid of pixels like usual images. It does not have a pixels of in grid form, but actually they have the numbers, and these numbers correspond to a specific color, and then this color is assigned to that number, and we have the image, colored image. If we change this correspondings to a specific number, change it,
everywhere where this number will be, the respective color will change. So we need a special type of images that use LUT or lookup tables. This lookup table is basically a map. That map translates the numbers in the image into colored image. So we need to use the lookup table images for our examples. I will illustrate you when we are going to use this in software. So what is the plan of doing the jacquard designing? The jacquard designing, I have already made clear that we use images. So for example, we have a university logo over here. This is a raster image, and this raster image has a lot of colors. It seems to be only three or four colors. Actually, there are a lot more colors in this image. So we need to convert this image into a fewer color images, and this is done by converting it to LUT or lookup table image. I will let you help this in a moment. So there can be many colors over here, but we restrict this image to a specific number of images colors, and different color is representing different shapes, and we can then assign different weaves that are also images, black and white images, or we say them monochrome images. These monochrome images we will assign to different portions, and different portions will have different weaves. Now, after we have converted from this image to LUT table images, and then we assign these monochrome images to these different regions, we can have a black and white monochrome image. This monochrome image now is having all the weaves in it, and when we will give this image to our jacquard, it will weave the fabric using this image, and the fabric will have similar colors and same weaves in it, and that's how we can convert our image into fabric. Now I will practice this for you. So if you have with you, you can see that we will use this software. This name is Ara Paint. This Ara Paint is from the manufacturer. Its name is Arhane. Arhane is a CAD CAM company that builds CAD CAM software for the jacquard, for the dobby. And one of the Arana's software is called Ara Paint. Ara Paint is a free software. Anyone can install this, either it is a PC or a Mac or Linux, any operating system, it can be installed. So this is a very good software for editing images for jacquard designing. So what you see in this, if you open a blank image, so you will see the configuration is like this. You have tools on the right side, and the properties of these tools are behind below them. Then you have different interaction to your design part. You can control colors, layers, and different sub images of an image, and then you can control directory and other parts of this selected layer. Here is the working area. Different file menus can be accessed over here. So you can open any image in this, JPG, PNG, or other images, and even you can open JC5 files of the jacquard. For example, Strawberry jacquard use JC5 files format. You can open in this software and view what is inside it. And this JC5 files help you. You cannot open JC5 files in any other software.
unless you have some specific software that is made for Jacquard. But this is free software that can help you open JC5 files and look into them. They will look like black and white images when you open in it. So this is very good software. So what you do, you must have an image already with you, or you can even create image in it, but generally we have an image with us. For example, if you want to do the exercise of NTU logo, this is the NTU logo. So you can open it. And you can see there are a lot of colors in this. You can see there is blue, different shades of blue, then pink and green. Yes, Arjandi. Sorry, आपको disturb कह रहे हैं, कुछ participants कह रहे हैं कि आप kindly उर्दू में आप deliver कर दें, थोड़ा उर्दू में कर देता हूँ deliver. अच्छा जी, ये software हम लोग use कर रहे हैं, Ara Paint जो है, ये Ara company से बनाया हुआ, Ara company का बनाया हुआ software है. ये software बहुत अच्छा है इस लिहाज से कि आप इसमें images को edit कर सकते हैं, और images जो है वो आप उनको handle करते हुए Jacquard के लिए soft designing कर सकते हैं. तो अभी मैंने एग्जांपल शुरू किया है, मैं आपके लिए दोबारा से खोलता हूँ. आप कोई भी इमेज खोल सकते हैं जिसको आप Jacquard के डिज़ाइन में कन्वर्ट करना चाहते हैं. मिसाल के तौर पर मैं आपके लिए यहाँ पर NTU का लोगो बना हुआ तस्वीर है, ये मैं खोलता हूँ. ये JPG फाइल है, इंटरनेट से डाउनलोड की गई है. इसको मैं खोलता हूँ तो आप ये देखें, यहाँ पर ये इमेज खुल जाएगा इस तरह से. तो इस इमेज में असल में बहुत सारे कलर्स हैं जो JPG इमेजेस हुआ करते हैं, वो कंप्रेस्ड इमेजेस होते हैं, उनकी कोई खास बाउंड्रीज नहीं होती. आप देखें यहाँ पर अलाइजिंग नज़र आ रही है, एक कलर दूसरे कलर में बदलते हुए बहुत सारे शेड चेंज कर रहे हैं. तो हमें इस तरह के इमेज नहीं चाहिए. ये लुकअप टेबल इमेज नहीं है, ये एक JPG इमेज है, कंप्रेस्ड इमेज है. आप देख सकते हैं कि इसमें शार्पनेस नहीं है, क्लियरनेस नहीं है. तो हमें ऐसा इमेज चाहिए जिसके अंदर क्लियर कट इंफॉर्मेशन हमारे पास अवेलेबल हो. तो हम लोग क्या करते हैं कि इसको जूम इसका बराबर करते हैं ताकि हमें ये सारा पार्ट नज़र आए. इसको ये हमारा इमेज नज़र आ गया. हमें पहले स्टेप में ये करना होता है, जैसे हमने यहाँ स्लाइड में देखा था कि जो वेक्टर इमेज होता है हमें उसको एक इंडेक्स इमेज या लुकअप टेबल इमेज में कन्वर्ट करना होता है. इसका मतलब यह है कि उस इमेज के अंदर गिने हुए कलर्स होने चाहिए. ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम इसमें कलर्स के मेनू में जाते हैं और इसे कहते हैं कि हम इसके कलर सेट करना चाहते हैं. हमने कितने कलर सेट करने हैं, आमतौर पर बेहतर ये होता है कि अगर आपके पास एक अच्छा इमेज आपके पास आ गया है और उस इमेज को अब आपने लेके जाना है कलर कम करने की तरफ, तो आप सबसे कम कलर कर दें उसके, यानी कि आप दो कलर कर दें उसके. दो कलर करके आप ये प्रीव्यू का बटन दबाएंगे तो आपको नज़र आ रहा है कि अगर दो कलर का इमेज में कन्वर्ट करें, ब्लैक और वाइट, यानी यहाँ ब्लू और वाइट नज़र आ रहा है, तो ये इतने यहाँ पर कलर्स में नज़र आएगा. दो कलर्स में इस तरह से नज़र आएगा, इन दो कलर्स में इस तरह से नज़र आएगा. लेकिन इस तरह करने से हमारी इमेज की बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है ना वो ख़राब हो गई है, गुम हो गई है. हमें यहाँ पर लोगो का टूट गया, हमारा ख़राब हो गया, तो हम कलर इसके बढ़ा देते हैं. एक कलर और बढ़ाने से हमारे पास दो मुख्तलिफ रीजन नज़र आना शुरू हो गए हैं, लेकिन अभी भी ये पूरा नज़र नहीं आया. तो तीन चार कलर करने से ये तस्वीर पहले से वाजे हो गई है, लेकिन आप गौर करें यहाँ लोगों में से जो डार्क ब्लू कलर था वो वाजे नहीं हुआ, वो ख़त्म हो गया है. मज़ीद इसको और बढ़ाते हैं, अभी भी ये वाजे नहीं है, और कलर बढ़ाते हैं. यहाँ तक हम कलर बढ़ाएंगे कि हमारा जो इमेज है ना वो उसकी कोई भी ज़रूरी मालूमात जो है इन्फॉर्मेशन लॉस ना हो. जब हम लोग ये कर लेंगे, ये कर चुकेंगे हम लोग, मेरा ख्याल है ये सात कलर या इवन अगर हम आठ कलर करते हैं तो अब ये NTU कलर जो है वापस आ गया, आठ कलर ठीक है. इसके ऊपर बढ़ाने से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा है. ठीक है, तो हम लोग तकरीबन 10 कलर ले लेते हैं और 10 कलर से हम लोग इसको बनाते हैं, ओके करते हैं इसको. तो लेकिन हम लोग ये चाहते हैं कि ये मज़ीद कलर काम देखें. एक जैसे दो कलर आ रहे हैं, ये दो जो मेरून कलर दो आ रहे हैं और ब्लू कलर, लाइट ब्लू कलर तीन आ रहे हैं और लाइट और इवन स्काई कलर, यहाँ दो कलर के इमेजेस आ रहे हैं. तो हमें इनको मज़ीद कलर काम करने हैं. तो हम लोग कलर काम करने का एक और तरीकाकार इसमें ये होता है
कि अगर दो कलर एक जैसे हैं, आप कलर को सिलेक्ट करें, क्लिक करें, लेफ्ट क्लिक करें, आप जिस कलर को ख़त्म करना चाहते हैं उस पर जब राइट क्लिक करेंगे तो ये सिलेक्टेड कलर भी वही कलर में कन्वर्ट हो जाएगा, जो जो जिसके ऊपर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, उस कलर में जहाँ जहाँ भी वो इमेज में इस्तेमाल हुआ है वो इस कलर से रिप्लेस हो जाएगा। मसलन मैं जब इस पर, ये कलर है, इस पर मैंने क्लिक किया हुआ, सिलेक्ट किया हुआ है इसको, यहाँ पर नज़र आ रहा है हमें, जब मैं राइट क्लिक करता हूँ दूसरे कलर के ऊपर, तो राइट क्लिक करने से ये जो दो नंबर और चार नंबर कलर है ना, अभी एक जैसा हो गया। पहले जो चार एक लाइट हल्का सा शेड चेंज फर्क नज़र आ रहा था, अब हर जगह पर पिक्चर में जो चार नंबर कलर है ना वो दो से रिप्लेस हो गया। अगर मैं ये रिमूव जो कलर हमारे पिक्चर में नहीं है उसको रिमूव का बटन दबाऊं, तो आप देखें चार नंबर कलर था वो ख़त्म हो गया है, हमारे 9-10 रंगों में से अब ये 8-9 रंग रह गए हैं बाकी। इसी तरह से मैं ज़ीरो नंबर कलर जो है ना ये 7 और 8 से रिप्लेस कर सकता हूँ, अब हमारे पास दो कलर और कम हो गए। अब अगर हम देखें तो हमारे पास ये वाला जो ब्लू कलर है ये कहीं पर इस्तेमाल नहीं हो रहा, तो हम इस वाले उस कलर को सिलेक्ट करते हैं और इस पर राइट क्लिक करते हैं, तो अब 5 नंबर कलर जो है वो 3 नंबर से रिप्लेस हो गया है, तो अब हमारे पास 6 कलर रह गए इमेज के अंदर। इवन हमारे पास ये वाला रंग भी हमें अगर ना चाहिए हो तो हम इस कलर को भी रिप्लेस कर सकते हैं, लेट्स सपोज इस कलर को इससे रिप्लेस कर देते हैं, तो एंटी जो है लाइट कलर में कन्वर्ट हो गया, आपने देखा यहाँ पर। तो अब हमारे पास ये 5 रंग रह गए हैं, तो ये 5 रंग जो है ना हमारे इमेज में काफ़ी हैं, तो आप देख सकते हैं कि हमने अपने इमेज के जी जी हाँ जी हाँ जी क्वेश्चन आखिर में पूछ लूँ या एक पार्टिसिपेंट का क्वेश्चन है? हाँ जी हाँ जी पूछ लें। वो कह रहे हैं कि ये जो पॉइंटेड कोन है एनटीयू की, हाँ जी, ये विल बी पंच्ड एज पॉइंटेड कोन और अ स्क्वायर पिक्सल इन जैकार्ड, ये पॉइंटेड कोन एज अ पॉइंटेड कोन पंच होगी या फिर एज अ स्क्वायर पिक्सल पंच होगी इन जैकार्ड? नहीं देखें ये पिक्सल ही रहेगा, मेरा ख्याल है कि क्वेश्चन आखिर में कर लेते हैं। ये देखें अगर आपका सवाल जो है, अगर ये देखें ये असल में तो ये पिक्सल ही है ना, ये आपको नज़र आ रहा है कि नुक्ते नुक्ते ही हैं सारे, ये ठीक है ये सारे नुक्ते ही हैं, तो जैकार्ड में जाके ये नोक बनेगी उसकी, जब कपड़े में बनाएंगे तो ये नोक ऐसे ही बनेगी, ठीक है, कपड़े में जब ये बनाएंगे तो ऐसी नोक ही बनेगी। ये यहाँ पर हम लोग एज ए पिक्सल के तौर पर स्क्वायर ही रहेगा ये, लेकिन ये जब कपड़े में जाएगा तो ये इस तरह से ये जो कर्व लाइन ऐसे नज़र आ रही है हमें, ये पिक्सल पॉइंटेड लाइन नज़र आ रही है, ये ऐसे ही पंच होगी, ऐसे ही जाके कपड़े में बनेगी, ठीक है, मेरा ख्याल है मैंने सवाल का जवाब दे दिया, नहीं तो फिर आखिर में मैं डिटेल में बता दूंगा। लेकिन अब देखें आप मज़ीद भी हम इसको चाहें तो क्लीन कर सकते हैं इस इमेज को, मिसाल के तौर पर ये जो लाइट कलर की बाउंड्री नज़र आ रही है ये एक्स्ट्रा है, ये हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, तो हम ये काम कर सकते हैं। मसलन बहुत सारे तरीक़ाकार हैं इसको चेंज करने के, अब जब अगर आप सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करना शुरू करें तो आप एक्सप्लोर करेंगे कि इसको बहुत सारे तरीक़ों से किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर मैं आपको बता दूं कि जैसे मैंने पहले बताया कि ये मैंने स्लाइड शो बनाया हुआ है ये फैब्रिक टेक्नोलॉजी का, यहाँ पर ये सारी जो मैं अभी लाइव कास्ट कर रहा हूँ ये पहले से रिकॉर्ड करके मैंने रखा हुआ है, यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर मैंने एक आरा पेंट के नाम का एक बनाया हुआ है प्लेलिस्ट, इस आरा पेंट के अंदर बहुत सारे ट्यूटोरियल्स हैं, ये वाला ट्यूटोरियल नहीं है जो मैं बता रहा हूँ आपको, लेकिन जनरल इसको समझ क्या कुछ कर सकता है स्केच देखने के लिए ये सारा लिस्ट मैंने बनाई हुई है प्लेलिस्ट, इसको आप देख सकते हैं क्या कुछ कर सकता है ये। तो अभी वापस आते हैं, अब मैं फॉर एग्जाम्पल अगर ख़त्म करना चाहूँ इन इन रंगों को, ये जो लाइट कलर के हैं, तो हमारा जो इमेज है ये जो शील्ड का जो बाहर वाला हिस्सा है ये किसी भी जगह पर इस कलर से लाइट कलर से कनेक्टेड नहीं है, तो मैं यही कलर लाइट वाला कलर लेता हूँ, ये बास्केट फिल लेता हूँ, ब्रश को बंद कर देता हूँ, ठीक है, और होल नहीं किया, कोई चीज़ यहाँ सेलेक्ट नहीं की मैंने, सिर्फ ब्रश ये बास्केट टूल लिया है, बास्केट या बकेट टूल लिया है और ये लाइट कलर लिया, ये मैं इसमें फिल करता हूँ और इसको दोबारा इसके ओरिजिनल कलर में कन्वर्ट कर देता हूँ, तो आप देखें वो जो बाउंड्री होगी ना इसके इर्द गिर्द वो अब ख़त्म होगी होगी, अगर हम दोबारा करीब जा के देखें तो वो बाउंड्री इस तरह से आपकी, ये देखें यहाँ पे कुछ पिक्सल यहाँ नज़र आ रहे हैं, ये इन इस तरह के जो पिक्सल होते हैं इनको क्लीनिंग करने की ज़रूरत होती है, क्लीनिंग का प्रोसेस जो है ना वो एक लंबा प्रोसेस है और वो जितनी डिटेल में किया जाए उतना ही बेहतर होता है, उतना ही आपका डिज़ाइन अच्छा बनेगा, वरना आखिर में उसमें गलतियाँ होती हैं। तो हम लोग इसको मज़ीद इसको बेहतर कर सकते हैं।
आवाज़ नहीं आ रही है आपकी उस्मान साहब। इसी तरह से जैसे हम एवरेजिंग होती है, एवरेजिंग का मतलब है कि कोई भी पिक्सल जो है ना वो बारीक तरीन एक एक लाइन में कन्वर्ट हो जाएगा, एक से छोटा हो जिसके चारों तरफ एक एक सेम हो जाएगा। जैसे ये डॉट नजर आ रहे हैं आपको, ये वाले ये आप खत्म कर सकते हैं। अगर यहाँ ब्रश आपने वन रखा हुआ है और फिल्टर में जाके एवरेजिंग करते हैं तो ये जो सिंगल पिक्सल होते हैं वो सारे इमेज से रिमूव हो जाएंगे, जिसके इर्द गिर्द कोई और उस तरह का कलर नहीं है वो सारे इमेज से रिमूव हो गए हैं। ठीक है, इस तरह से आप इस क्लीन इसको क्लीन कर सकते हैं। क्लीनिंग का एक अमल होता है, वो जितना बेहतर तरीके से किया जाए उतना आपका इमेज जो है ना वो क्लियर कट होगा और व्यूज ठीक तरह से असाइन होंगी। अब जब आप ये इमेज को यहाँ पर ऐसे सेव कर चुके हों, उसको आपने महदूद कलर्स का कन्वर्ट कर दिया है, अब आप इसको सेव एज कर सकते हैं। फाइल को आप सेव एज कर लें, फॉर एग्जाम्पल मैंने इसी तरह से पहले भी एक इमेज सेव करके रखा हुआ है, तो मैं यहाँ पर आपके लिए इंडेक्स टू की बजाय यहाँ पर इंडेक्स एक न्यू के नाम से सेव कर देता हूँ। तो नाम से मैंने सेव कर दिया है, अब ये इंडेक्स न्यू न्यू के नाम से मैं आन के लिए साथ में इंडेक्स लिख दिया ताकि ये बता रहे, ये मैंने पीएनजी में सेव किया है। ठीक है, पीएनजी इमेजेस जो है ना वो एलयूटी टेबल वाले इमेजेस हो सकते हैं, तो अब ये इसके अंदर ये टेबल के साथ ये इमेज महफूज है जिसमें सिर्फ यही कलर इस्तेमाल हुए हैं। जब आप यहाँ तक पहुँच जाएँ तो अब हम लोग इनको वीव असाइन करने का अमल जो है ना वो वहाँ पर जा सकते हैं। अब वीव असाइन करने के अमल के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, असल में हमें एक और इंस्टेंस खोलना पड़ेगा इसी आरा पेंट का। आरा पेंट हम लोग खोलते हैं एक और जगह पे, ठीक है, अगर ये खुल जाए यहाँ पर। तो आरा पेंट में अभी हम लोगों ने एक वीव की फाइल बनानी है, बेसिकली वीव की फाइल भी जो है ना वो एक वीव ब्लैक एंड वाइट इमेज होगा जिसमें एग्जैक्टली वही वीव हम लोगों ने बनाई होगी जैसे हम लोग पॉइंट पेपर पर या ग्राफ पेपर पर बनाते हैं। तो एक 5x5 पिक्सल की होगी हमारी वीव जो हम लोग बनाना चाहेंगे। इसको हम जूम इन कर लेते हैं, यहाँ से व्यू में जाके कंट्रोल जीरो करते हैं तो ये हमारा व्यू आ गया, ये हमारी 5x5 का जो ग्रिड आ गया जिसमें हमने ये वीव बनानी है। सर्टेन वीव्स बनाने का आसान तरीका ये होता है कि आप एक यहाँ से पहले हम कलर सेट कर लेते हैं, हमने चूंकि ब्लैक एंड वाइट कलर में काम करना है तो हम लोग इसको पहला वाला जो कलर है ये जीरो कलर है हमारा, लेट्स सपोज वो वाइट है और वन कलर जो है ना वो उसको कलर ले लेते हैं। ये वन कलर सिलेक्टेड है, इस पर मैं डबल क्लिक करूंगा और इसको मैं डार्क मोस्ट कलर कर देता हूँ, ब्लैक कलर में कर देता हूँ ताकि ये ब्लैक एंड वाइट रह जाए। हम लोग बाकी कलर बाद में रिमूव कर देंगे, सिर्फ दो ही कलर इस्तेमाल करेंगे अपनी वीव बनाने के लिए। तो सर्टेन वीव बनाने का सबसे आसान तरीका ये होता है कि आप यहाँ से ये लाइन टूल लें, ब्लैक कलर लें और पहले वाले कॉलम में एक सीधी लाइन लगा दें। सीधी लाइन लगाने के बाद हमारे पास यहाँ पर ये एक मैयर टूल होता है। ये मैयर टूल जो है ना हमारे कैलकुलेटेड डिस्टॉर्शन प्रोड्यूस करता है हमारे इमेज के अंदर। तो हम लोगों ने ये मैयर टूल लिया है, अब हम डिज़ाइन को शिफ्ट करते हैं, इसको वन जो कॉलम है इसको शिफ्ट करते हैं ये राइट साइड पर। तो देखें ये हमारी मुख्तलिफ तरह की जो फॉर एग्जाम्पल ये 2 मूव नंबर के साथ बन गई है वार्प के लिहाज से और ये 3 मूव नंबर के साथ बन गई है वार्प के लिहाज से, तो 1 2 3। तो हम लोग 3 मूव नंबर वाली जो है ना 5 एंड की सर्टेन ले लेते हैं, इसको हम फाइल को सेव कर लेते हैं। सेव है, हम लोग बाकी कलर रिमूव करने के लिए क्रॉस का बटन दबाते हैं, जो अनयूज कलर है वो रिमूव हो जाएंगे, सिर्फ दो ही कलर हमने इस्तेमाल किए हैं तो हमारा इमेज जो है ना सिर्फ दो कलर मोनोक्रोम इमेज का बन जाएगा। अब फाइल सेव एज करते हैं इसको, फाइल सेव एज की कर लिया। यहाँ मैंने पहले से एक फोल्डर बनाया हुआ वीव्स का, तो इसमें मैंने पहले ही सेव की हुई है, लेकिन मैं दोबारा आपके लिए 13.5 एंड लिख देता हूँ मैं 13.5 एंड की 13 मैं ये सेव कर रहा हूँ। इसको मैं पीएनजी के तौर पर या बीएमपी के तौर पर सेव कर सकता हूँ। तो पीएनजी इमेजेस का फ़ायदा ये होता है कि वो ट्रांसपेरेंसी आपके अंदर अपने अंदर रख सकते हैं और BMP में ट्रांसपेरेंसी नहीं होती है, अदरवाइज जो हम लोग दोनों में से किसी फॉर्मेट को भी सेव कर सकते हैं। तो मैं ट्रांसपेरेंसी नहीं यूज़ कर रहा तो BMP भी सेव कर सकता हूँ, तो कोई फ़र्क नहीं है अगर मैं PNG या BMP में सेव करूँ। PNG में मैंने सेव कर दिया इसको। तो इसी तरह से मैं इसके मुख्तलिफ वर्जन्स बना सकता हूँ। मिसाल के तौर पर मैं दोबारा से एक नई फाइल खोलता हूँ 5x5 की और इस दफ़ा मैं फिर वही डार्क पहले वाला कलर लेता हूँ, इसको अगेन डार्क करता हूँ
अब इस दफा मैं एक लाइन लगाने की बजाय दो लाइनें लगा लेता हूँ, और इसी तरह से मैयर टूल से मैं इसको डिस्प्लेस करता हूँ। तो ये मेरा थ्री मूव नंबर के साथ 13 है, जिसकी बजाय वन अप करने की बजाय हमने टू अप किया हुआ है। टू अप यहाँ पर, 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 यानी कि हम लोगों ने ऐसा किया है कि सेकंड वीव में हमने फ्लोट जो है ना वो वार्प का फ्लोट जो है ना, यानी कि ऐसे कह लें वेफ्ट का फ्लोट एक काम कर दिया। पहले वेफ्ट चार फ्लोट का था, 1 2 3 4, अब ये तीन फ्लोट का रह गया। तो ये तीन फ्लोट वाला जो हम लोग इसको भी अब सेव एज कर लेते हैं, जैसे हमने अभी सेव किया था डेस्कटॉप पे अपने वीव्स के फोल्डर में। तो वीव के फोल्डर में हमने सेव किया था 5 and 13, 13 5 ends का हम लोग ये वर्जन नंबर 2 सेव कर लेते हैं। ठीक है, तो ये सेकंड वर्जन सेव कर लिया। इसी तरह से हम लोग इसको मज़ीद कंटिन्यू कर सकते हैं। तो हम लोग इसको इसी को मॉडिफाई कर लेते हैं दोबारा से। तो इस दफ़ा हम लोग जो है ना वो तीन वाला ले लेते हैं, तीन तीन लाइंस लगा लेते हैं, फिर इसको हम लोग डिस्प्लेस करते हैं। तो ये हमारा बन जाएगा, ये अब तीन मूव नंबर के साथ हमारी 13 है, लेकिन इसमें अब फ्लोट जो है ना वेफ्ट का वो एक पिक और कम हो गया है। अब पहले तीन का फ्लोट था, दो का फ्लोट रह गया। तो इसी को सेव एज, सेव पिक्चर एज कर लेते हैं। सेव पिक्चर नहीं था करना, सेव एज करना था। सेव एज हमने करना था 3 के तौर पर। ये मैंने इसी तरह से, आप इसके चार वर्जन बन जाएंगे आपके, वो चार वर्जन आप सेव कर सकते हैं। तो मैंने वैसे पहले से सेव कर लिया, तो वो हम इस्तेमाल करेंगे। अब जब ये सारी आप पांच वीव्स बना लें, एक एक फ्लोट बढ़ा के, चार वीव्स बनेंगे एक एक फ्लोट बढ़ा के, तो अब आप इसको, अब हम लोग इनको यूज़ करेंगे। अब इनको हम लोगों ने, मैं इस फाइल को पहले, हमारा जो इंडेक्स इमेज वाली फाइल थी इसको मैं सेव एज करता हूँ। अब मैं इसको डिज़ाइन में सेव करने की बजाय लूम फाइल में सेव करता हूँ, और इसको इंडेक्स नो के बाद की बजाय मैं करता हूँ एंटीओ लोगो वीव्ड विद वीव्स, या वीव्स वाली जो फाइल है ये वो मैंने सेव की है पीएनजी के तौर पर। अब इसमें मैं वीव असाइन करनी है, तो मैं अब बकेट टूल या फिल टूल लूँगा, और ब्रश को इस्तेमाल करते हुए, होल इमेज को इस्तेमाल करते हुए स्टैम्पिंग यूज़ करूँगा। मैंने जो अभी अभी अपने वीव सेव की थी, वो ये सारी वीव्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल 5 and 13 की, तो ये वीव है विद 4 float, ये 3 float, 2 float, विद 1 float, ये चार वेरिएशन है ये जो 5 and 13 की हैं जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग आप गौर करें तो हम लोग मुख्तलिफ तरह के शेड ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ जो शेड है उसमें वाइट ज़्यादा प्रोमिनेंट है, यहाँ वाइट कम हो गया और कम हो गया, और यहाँ ब्लैक सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट हो गया। तो ये तीन चार शेड यूज़ कर सकते हैं अपने इमेज को देखते हुए कि कहाँ पर लाइट या डार्क कलर का वीव हमें चाहिए। तो हम लोग ये कलर लेते हैं पहले, लेट्स सपोज ये कलर लिया है, और हम लोगों ने यहाँ से बकेट टूल ली हुई है, ब्रश ऑन किया हुआ है और होल इमेज किया हुआ है। तो सबसे लाइट कलर जो है ना इस वक्त हमारे पास, वो ये बैकग्राउंड है वाइट कलर की, जो बैकग्राउंड है ये कलर है हमारे पास। तो इसको हम लोग फिल कर लेते हैं यहाँ से, ये कलर लेते हैं ये। अगर जब यहाँ क्लिक करेंगे वाइट वाले पोर्शन पर क्लिक करेंगे, तो चूँकि यहाँ हमने होल इमेज किया हुआ है, तो इमेज में हर जगह पर जो वाइट वाला पोर्शन है वो हमारे इस पैटर्न जो है वीव के पैटर्न से फिल हो गया। तो नेक्स्ट स्टेप में हम लोग दूसरी वाली वीव खोलते हैं, और इस वाली वीव को, इससे जो डार्कर कलर है हमारे पास वो है हमारे ये मे बी ये जो लाइट ब्लू कलर है इसमें फिल कर देते हैं। तो जहाँ जहाँ भी हमारे वीव में, हमारे कप, हमारे डिज़ाइन में लाइट ब्लू कलर था वो इस वीव से रिप्लेस हो गया। इसी तरह से नेक्स्ट स्टेप में हम लोगों ने इससे जो डार्कर कलर है वो, लेट्स सपोज ये ब्लू है, और फिर इससे जो डार्कर कलर है वो मे बी हमारे पास ये वाला ब्राउन कलर है, और यही कलर हम लोग अपने डार्क ब्लू के लिए भी इस्तेमाल कर लेते हैं। तो ये इस तरह से हम लोगों ने अब सारी जगह पर वीव अप्लाई कर दी है। अब इस फाइल को हम लोग सेव कर लेते हैं, जिसको हम लोगों ने पहले हमने सेव एज कर लिया था एंटीओ लोगो वीव्स वाली फाइल के तौर पर। अब ये जो फाइल है, ये फाइल हम लोग अपने जैकार्ड को फीड कर सकते हैं कि वो हमारे इस इमेज को ले
और वो इस इमेज के पिक्सल बाई पिक्सल, पिक बाई पिक, वेफ्ट बाई वेफ्ट अगर हम लोग देखें, हर एक वेफ्ट को रीड करेगा, ये पहले वेफ्ट को रीड करेगा और वह आपको उसके मुताबिक आप या डाउन कर देगा, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को, हत्ता कि ये जितनी भी पिक्स हैं ये तकरीबन 719 पिक्स हैं, जब तक ये 719 पिक्स पूरी नहीं कर लेगा तो हमारा ये डिज़ाइन जो है ना वो कपड़े में कन्वर्ट हो जाएगा। ये है वो बुनियादी स्टेप्स जिसके ज़रिए से आप अपने रिक्वायर्ड इमेज को जैकार्ड की डिज़ाइन के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। ये इस यहाँ तक बताने के बाद मैंने आपको ये जो बुनियादी मालूमात थी, ये जो इस स्लाइड पे हमने देखी थी, वो मैंने आपको दे दी हैं, अब आप इसको फॉलो कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर थोड़ी सी अभी थोड़ी सी तकमील नहीं है, मुकम्मल नहीं है। इसमें हम लोगों ने अपने जैकार्ड की वो इन्फॉर्मेशन जिसे हम हार्नेस इन्फॉर्मेशन कहते हैं वो नहीं इनकॉर्पोरेट की है। तो मिसाल के तौर पर यहाँ पर एक यहाँ एग्जाम्पल दी हुई है कि आपके पास जो ये एक एग्जाम्पल यहाँ शो की हुई है कि एक जो जैकार्ड होता है उसमें हम लोग डिज़ाइन एक दफ़ा देते हैं लेकिन वो मल्टीपल टाइम रिपीट होता है डिपेंडिंग अपॉन के भी कितने रिपीट्स का वो जैकार्ड बनाया गया है। और इसके अलावा उसमें किनारे की इन्फॉर्मेशन भी होती है, इसके अलावा उसमें ये भी इन्फॉर्मेशन हो सकती है कि डिज़ाइन कितने पिक्स पर इंच पे चलाना है, इसके अलावा ये भी हो सकता है कि मशीन तेज़ चलानी है या स्लो चलानी है, यानी कि मशीन की बहुत सारी मालूमात हो सकती हैं जो कि हम लोग उसको देते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ पर आपके पास एक इमेज दिखाया गया है, ये इमेज बेसिकली एक बीएमपी फाइल है जो कि एक जैकार्ड को का डिज़ाइन है। जैकार्ड को जब ये बीएमपी की फाइल दी जाएगी तो इस तरह का एक ग्राफिक्स जो है ना वो कपड़े में बना देगा। तो हम लोग बहुत सारी वो इन्फॉर्मेशन जो हम लोग इमेजेस डिज़ाइन में बनाते हैं उसके अलावा भी अपनी हमें अपने फ्रूटफुल प्रोडक्शन के लिए इस कामयाबी के साथ प्रोड्यूस करने के लिए कभी कपड़ा बन जाए और मालूमात भी देनी होती हैं। मिसाल के तौर पर क्या क्या मालूमात होती हैं, सबसे पहले तो मालूमात ये होती है कि वो हमारा जैकार्ड जो है ना वो किस हार्नेस टाइप का है, किस हार्नेस फॉर्मेट का है। बाज देखें यहाँ पर जो ये देखें यहाँ पर दो जैकार्ड हैं, वो दो जैकार्ड इकट्ठे मिलकर एक मेबी कपड़ा बना रहे हैं। बाज दफ़ा इसके उल्ट होता है कि एक जैकार्ड जो है दो कपड़े बना रहा होता है, यानी कि मुख्तलिफ जैकार्ड की मुख्तलिफ कॉन्फ़िगरेशन हो सकती हैं। तो वो जो कॉन्फ़िगरेशन की जो मालूमात है ना, सबसे पहले हमें ये मालूम होना चाहिए कि उसका फॉर्मेट हार्नेस का फॉर्मेट कौन सा, एक ये मालूमात है। दूसरी मालूमात है कि हम लोग मशीन के को कंट्रोल करने के लिए हमारे जो हुक्स होते हैं, जो पुराने जैकार्ड होते थे उसमें तो हम लोग सारे के सारे हुक्स जो है इस्तेमाल करते थे अपने डिज़ाइन को बनाने के लिए, लेकिन यहाँ पर हम लोग सारे हुक्स इस्तेमाल नहीं करते, कुछ हुक्स जो है ना हम लोग अपने वो मशीन के कुछ फंक्शंस कंट्रोल करने के लिए, डेंसिटी, आरपीएम, टेंशन और इसके अलावा कुछ चीज़ें इस्तेमाल होती हैं जो हम लोग कंट्रोल करते हैं, तो वो हम फंक्शन कंट्रोल करने के लिए हुक्स से इन्फॉर्मेशन लेते हैं। वो कौन से हुक्स होंगे, कैसे इन्फॉर्मेशन देंगे, वो भी हम लोगों को अपने डिज़ाइन में इनकॉर्पोरेट करना होता है। फिर सेल्वेज की इन्फॉर्मेशन देनी होती है, मसलन सेल्वेज मिसाल के तौर पर होता ये है कि जो फॉर एग्जांपल मैं आप यहाँ दिखाता हूँ, ये देखें ये एक जैकार्ड का प्लान है। फॉर एग्जाम्पल इस जैकार्ड के अंदर 1344 हुक्स हैं, इसका इस जैकार्ड का जो फॉर्मेट है वो 1344 हुक्स है, ठीक है। जैसे ये कहा है ना कि कौन सा फॉर्मेट होगा, फॉर्मेट ऑफ हार्नेस क्या होगा, तो इस जैकार्ड का जो फॉर्मेट है वो 1344 हुक्स है। उसके अलावा क्या कुछ हो सकता है, उसके अलावा 2688 वाला फॉर्मेट हो सकता है, 3072 वाला फॉर्मेट हो सकता है, 144 वाला, या इसके अलावा दो दो जैकार्ड बना के इससे बड़े फॉर्मेट भी मुमकिन हो सकते हैं। जो भी फॉर्मेट होगा ना, आपके टोटल नंबर ऑफ हुक्स जो है ना वो सारे के सारे इस तरह से ग्रिड की फॉर्म में आपके सामने होंगे। आप इसके ऊपर प्लानिंग करते हैं कि जो जैकार्ड होता है ना, वो जब पहली दफ़ा हार्नेस जब बनाया जाता है, खड़ा किया जाता है, तो प्लानिंग की जाती है कि कैसे कैसे उसके अंदर हम लोग कौन कौन से हुक्स जो है ना वो इस्तेमाल करेंगे। मिसाल के तौर पर इसके अंदर कैसे प्लान बनाया गया है कि 81 नंबर हुक से लेकर यहाँ 144 नंबर तक, और यहाँ से तकरीबन 12-17 नंबर हुक से लेकर 12-80 नंबर हुक्स जो है ना, ये 32-32 हुक्स जो है ना वो इस काम के लिए इस्तेमाल किए गए हैं कि वो किनारे में किनारे की वीव या किनारे का कपड़ा बना सकें। बाकी ये 145 से लेकर ये 1216 तक ये 1072 हुक बनते हैं। ये वाले जो है ना बॉडी में, यानी कि कपड़े का जो
किनारे के अंदर वाला हिस्सा वो बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। उसके अलावा कुछ हुक्स जो है ना वो प्रिवाइंडर्स या वेफ्ट फीडर्स को कंट्रोल करने के लिए बनाए गए हैं। कुछ जो है ना मशीन के मुख्तलिफ फंक्शंस जैसे लूम की डेंसिटी है, लूम के वेफ्ट की डेंसिटी है, या मशीन के आरपीएम है, या टेंशन है, या टैरी ऑन ऑफ है, या इस तरह की चीज़ें जो है ना वो इस्तेमाल की जा सकती हैं। तो कोई फंक्शन ऐसे हो सकते हैं जो किसी चीज़ को बंद करते हैं या चलाते हैं। तो इस तरह के जो कुछ हम लोग पूरा प्लान बना लेते हैं कि कौन से बाकायदा तौर पर धागों को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल होंगे और कौन से बाकायदा तौर पर मशीन के कुछ फंक्शंस को चलाने के लिए इस्तेमाल होंगे। तो इस तरह से ये सारी मालूमात हमें चाहिए होती हैं पहले से। और इसके अलावा ये भी पता होना चाहिए कौन कौन से हुक इस्तेमाल नहीं कर रहे। लाजमी नहीं कि हम सारे हुक इस्तेमाल करें, कुछ हुक जो है ना वो स्पेयर भी हो सकते हैं। तो इसके अलावा हम लोग बहुत सारी मालूमात दे सकते हैं, मतलब फंक्शन आप प्रिवाइंडर्स का कंट्रोल बता सकते हैं, या मशीन के स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन बता सकते हैं, या बाज दफ़ा आप लोग ऐसा बाइनरी फंक्शन एक होता है जो एक से ज़्यादा हुक्स को मिला के बना इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ दो एग्जांपल्स शो की गई हैं, मसलन ये बोनास की एग्जांपल है और यहाँ पर ये जो है ना वो स्ट्रॉबली JC4 की एग्जांपल है। स्ट्रॉबली में पहले 16 हुक्स जो है ना वेफ कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किए गए हैं, फिर वेफ डेंसिटी कंट्रोल करने के लिए है, फिर वाप टेंशन कंट्रोल करने के लिए है, मशीन RPM कंट्रोल करने के लिए है। मुख्तलिफ हुक्स जो है ना वो मुख्तलिफ तरीके से इस्तेमाल किए गए हैं। इन ये जो फंक्शन हुक्स होते हैं ना, इनका एक बात याद रख लें, जो भी कोई फंक्शन होगा ना इस्तेमाल, उसका अल्टीमेटली आउटपुट एक नंबर होगा। अल्टीमेटली उसका आउटपुट एक नंबर होगा। मिसाल के तौर पर ये जो ऑन ऑफ हुक होता है, जैसे कि ये टैरी फ्लैट टैरी हुक 27 नंबर हुक टैरी हुक जो बताया हुआ है, ये एक स्टार्ट स्टॉप फंक्शन हुक है। इसका मतलब है कि इस हुक को जब अप करेंगे हम लोग, इसका मतलब होगा कि भाई कोई ख़ास ये काम कर दो। मिसाल के तौर पर कपड़े में टैरी बनाना शुरू कर दो, टैरी का जो पायल है वो खड़ी करना शुरू कर दो। अगर इसको ऑफ कर देंगे, इसका मतलब है कि वो टैरी की जो पायल है ना वो बनाना बंद कर दो, फ्लैट कपड़ा बनाना शुरू कर दो। तो इसके ऊपर आप एक नंबर भेजोगे, या ज़ीरो या वन। ज़ीरो का मतलब है कि भाई ये काम बंद कर दो, और वन का मतलब है वो काम स्टार्ट कर दो, टैरी बनाना शुरू कर दो या बनाना बंद कर दो। तो ये एक फंक्शन आप दे सकते हो। इसी तरह से वेफ्ट के भी फीडर होते हैं, ये पहले जो यहाँ पर 12 हुक्स हैं, या ये पहले यहाँ पर 16 हुक्स हैं, ये 16 प्रिवेंडर्स को चला सकते हैं, या 8 को प्रिवेंडर को चला लेंगे, बाकी कम्बिनेशन चला सकते हैं कि पहला दूसरा प्रिवेंडर इकट्ठा चले, या दूसरा तीसरा प्रिवेंडर इकट्ठा चले, दो धागे अगर इकट्ठे आपने इंसर्ट करने हैं। तो ये जिस प्रिवेंडर को चलाना होगा उसके आगे वो अप हो जाएगा, वो बाकी जो है ना वो डाउन हो जाएंगे। तो ये पता चल जाएगा जी एक नंबर प्रिवेंडर चलना है या दो नंबर प्रिवेंडर चलना है, प्रिवेंडर्स को चलाया जा सकता है या बंद किया जा सकता है। बाज़ दफ़ा हम लोग ग्रुप में काम करते हैं, जब हम लोगों ने एक ऐसा नंबर भेजना है जो 0 और 1 के अलावा है, तो हमें हुक्स को मिलाना पड़ेगा। हर हुक 0 या 1 बता सकता है, 2 फंक्शन होगा तो 2 रेस्ट पावर 3 अगर हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं, 3 हम लोग हुक्स को मिला के डेंसिटी का बता रहे हैं, तो 8 डेंसिटीज हम लोग जो है ना वो ट्रांसमिट कर सकते हैं उसकी इन्फॉर्मेशन डिज़ाइन से मशीन के ऊपर, कि भाई को कौन सी डेंसिटी बनानी है वो बनाना चलाना शुरू कर दो, हम अपने डिज़ाइन से ये इन्फॉर्मेशन ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये वो इजाफी इन्फॉर्मेशन है जो हम लोगों को अपने ये जो बॉडी का डिज़ाइन बनाया है हम लोगों ने, इसके अलावा देनी होती है। तो वो देने के लिए मैं एक एग्जांपल आपके सामने सॉल्व करूंगा। मिसाल के तौर पर ये जो हमारे पास था, अभी देख रहे थे हम लोग, ये जो फॉर एग्जांपल यही कॉन्फ़िगरेशन है। ये कॉन्फ़िगरेशन क्या है कि हमारे पास वेफ्ट फीडर जो है ना 1 से लेके 6 तक वेफ्ट फीडर्स हैं, और हमारे जो लेफ्ट सेल जो है ना वो 80 नंबर 1 नंबर से 144 नंबर तक है, और 144 से लेकर 1 to 1 6 तक हमारे पास, 145 से 1 to 1 6 तक हमारे पास बॉडी हुक्स हैं, फिर 1217 से लेकर 1280 तक हमारा राइट सेल्वेज है, 27 नंबर हुक पे हमने टैरी बनाया, और वेफ्ट जो डेंसिटी हम लोग 10 से 19 नंबर हुक से कंट्रोल कर रहे हैं। अब ये वाली इन्फॉर्मेशन हम लोग अपने डिज़ाइन में पहले से बना के रख लेते हैं। मिसाल के तौर पर हमें क्या करना पड़ेगा, मैं एक फ़ाइल यहाँ से नहीं खोलता हूँ, न्यू फाइल खोलता हूँ। अब न्यू फाइल जो है ना मुझे ऐसे बनानी पड़ेगी, ये मैं देखें, अब मैं ये कर ही रहा हूँ, पहले मैंने अपना डिज़ाइन बना लिया है, लेकिन इस डिज़ाइन को मैंने इस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है कि इसके अंदर ये जो अलाइड इन्फॉर्मेशन है ना
जो इसके अलावा इंफॉर्मेशन है, जैसे ही आप देख रहे हैं इस डिजाइन में कि बॉडी वाला पोर्शन ये है, ये किनारा इधर आ रहा है लेफ्ट साइड पर, राइट साइड दूसरा किनारा आ रहा है, उसके अलावा जो बाकी मानदा इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ देखें इस डिज़ाइन के शुरू वाले हिस्से में इस तरह की इन्फॉर्मेशन आ रही है, ये इन्फॉर्मेशन भी मैंने इसमें इंसर्ट करनी है। तो मैं क्या करता हूँ, बजाय इसके इस इमेज को छेड़ूँ, मैं एक नया इमेज बनाता हूँ और इस इमेज की विड्थ मेरे मेरे जो मेरा जो जैकार्ड का जो फॉर्मेट है यानी कि 1344 इसके मुताबिक लूँगा कि इसकी जो विड्थ है वो 1344 होगी, 1344 होगी, और इसकी जो हाइट है ना फिलहाल मैं एक ही ले लेता हूँ, बाद में मैं इसको बड़ा कर लूँगा जितना मुझे ज़रूरत होगी, अभी मैं इसको एक ही ले लेता हूँ। तो अगर आप देखें तो एक बारीक सी सिंगल बेड की एक बड़ी सारी पट्टी बन गई है। इस पट्टी में मैं ये वो सारी मालूमात जो मैंने यहाँ से जो मुझे अपने जैकार्ड के लिए चाहिए, मिसाल के तौर पर ये वाली मालूमात कि हुक नंबर 1 से लेकर 6 तक मैंने प्रोवाइडर की इन्फॉर्मेशन लेनी उठानी है, तो मैं यहाँ से कोई एक कलर ले लेता हूँ, ठीक है, कोई एक कलर ले लेता हूँ, यहाँ से मैं ले लेता हूँ ये लाइन ड्रॉ टूल ले लेता हूँ या पेंसिल ड्रॉ टूल ले लेता हूँ, तो 1 से लेकर 6 तक जो है ना, 1 से लेकर यहाँ पर मुझे इसके कोऑर्डिनेट्स नज़र आ रहे हैं, तो अगर मैं देखूँ एक्स में मैंने यहाँ पर जाना है 6 तक, तो 6 यहाँ पर है, ठीक है, ये 6 तक मैंने जो है ना इसको ये बना दिया है, ये 6 मैंने एक कलर से फिल कर दिया है। मैं जब अपने डिज़ाइन में ये मैं एक टेम्पलेट फाइल बना रहा हूँ, टेम्पलेट का मतलब एक सांचा बना रहा हूँ जिसको बार बार मैं बदल लूँगा अपने इस कॉन्फ़िगरेशन के मुताबिक, मेरी ये कॉन्फ़िगरेशन फिक्स रहेगी, ये कॉन्फ़िगरेशन मेरी फिक्स रहनी है, जब भी मैंने नया डिज़ाइन बनाना है तो मैंने अपने उस डिज़ाइन को इसके मुताबिक ढालना है, तो ये एक टेम्पलेट ढांचा बना रहा हूँ जिसको मैं बाद में अपने डिज़ाइन के मुताबिक बदल लिया करूँगा। ये वाली मालूम कॉलम वाइज ये मालूम चूँकि फिक्स रहेगी तो सिर्फ मैं कॉलम की मालूम अभी इसमें डाल रहा हूँ, तो 1 से लेकर 6 तक ये हो गया। फिर इसके बाद अगली मालूम थी इसके अंदर कि 64 नंबर हुक से लेकर 81 से लेकर 144 तक मैंने सेल्वेज कंट्रोल करना है, तो 84 से लेकर फॉर एग्जांपल 84 जो है वो यहाँ पर है, ठीक है, मैं कलर को चेंज कर लेता हूँ, तो 84 है मेरे पास यहाँ पर, 84 से लेकर था कहाँ तक 144 तक, तो मैं 144 पे चला जाता हूँ, ये है 144 यहाँ पर, तो इसके दरमियान में मैं इस कलर से फिल कर लेता हूँ। तो मैंने एक कलर में पहले प्रोवाइडर की इन्फॉर्मेशन ले ली कि यहाँ यहाँ प्रोवाइडर की इन्फॉर्मेशन आया करेगी, फिर मैंने सेल्वेज की इन्फॉर्मेशन के लिए सेल्वेज की इन्फॉर्मेशन वाला हिस्सा स्टोर कर लिया। अब मेरे पास जो दूसरे वाले सेल्वेज की इन्फॉर्मेशन है वो है 1217 से लेकर 1280 तक, तो मैं यही इन्फॉर्मेशन यहाँ पर स्टोर कर लेता हूँ, 1217 से लेकर 1280 तक था, अरे 1280 तक था, तो 1280 यहाँ पर पूरे हो रहे हैं, तो इसके दरमियान में मैं ये वाला कलर फिल कर लेता हूँ। अभी दोनों किनारों के बीच में हमारा बॉडी का पोर्शन है, तो बॉडी वाले पोर्शन को मैं किसी और कलर से फिल कर लेता हूँ। अब ये मेरी मैंने मालूमात महफूज कर ली कि कहाँ कहाँ हमारे हुक्स जो है ना वो बॉडी के आएंगे और कहाँ कहाँ हमारे हुक्स जो है ना वो सैलवेज के आएंगे और कहाँ कहाँ कौन सा फंक्शन कंट्रोल होगा। इसके अलावा वहाँ पर एक फंक्शन था, 3 हुक्स का फंक्शन था, एक 10 से लेकर 19 तक, उसको किसी और कलर में कर लेता हूँ, 10 से लेकर लाइन टूल लेता हूँ, 10 से लेकर कहाँ तक था, 19 तक था, तो 19 तक, तो यहाँ पे मैंने एक और कलर से मैंने इसको फिल कर लिया। और इसके अलावा 27 नंबर बेट भी थी उसमें, एक 27 नंबर बेट तकरीबन यहाँ पर होगी, ये इन्फॉर्मेशन है, ये मैंने मुख्तलिफ कलर से स्टोर कर ली है, मैं इसमें थोड़ा कलर चेंज करता कि नुमाया हूँ, ये मैंने स्टोर कर ली, इसको मैं फाइल सेव एज कर लेता हूँ, सेव पिक्चर एज। मैंने यहाँ से पहले से एक फोल्डर बनाया हुआ है मशीन हार्नेस का या लूम फाइल्स, लूम हार्नेस का, हार्नेस फाइल के तौर पर, तो यहाँ मैं
यहाँ पर सेव कर लेता हूँ इसको। एक हार्नेस फाइल के नाम से इसको सेव कर लिया, रहा मैंने रखा मैंने इसको पीएनजी फॉर्मेट में है। अब ये मेरी फाइल जो है ना वो सेव हो गई है। अब जब भी मैंने डिज़ाइन कन्वर्ट करना होगा, डिज़ाइन बनाना होगा इसके अंदर, तो मैं इसके अंदर अपना डिज़ाइन जो है ना वो लेके इसको फाइल को इस्तेमाल करूँगा। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने लेट्स सपोज एक डिज़ाइन बनाना है जिसकी जिसकी लेट सपोज ये रिपीट है। मैं यहाँ पे एक डिज़ाइन खोलता हूँ, फाइल ओपन, लोड पिक्चर, डेस्कटॉप पे मैंने यहाँ पर एक रखा हुआ है। लेट सपोज मैंने ना अपनी एक शर्ट में शर्ट बनानी है, और वो शर्ट जो है उसमें मैंने ये वाला मोटिव इस्तेमाल करना है, ठीक है। ये किसी एक शर्ट में मैंने ये वाला मोटिव इस्तेमाल करना है, ये शर्ट बनानी है मैंने। अब लेट्स सपोज उसकी जो विड्थ है हमारे डिज़ाइन की वो तो 10x72 ही होगी। अगर अगर सपोज करें कि हमने 60 पिक्स डालने हैं उसके अंदर, 60 पिक्स डालने हैं उसके अंदर, ठीक है। आगे 60 पिक्स डालने हैं, 60 पिक्स पर इंच है उसके अंदर कपड़ा, जो फाइनल फाइनल कपड़ा होगा हमारा 60 पिक्स पर इंच होगा। और 60 पिक्स से पर इंच के लिहाज से हम लोगों ने लेट्स सपोज हमने उसको बनाना है 30 इंच की लेट्स सपोज शर्ट है, तो हम इसको 30 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो हमें 1800 पिक्स चाहिए उसकी, ठीक है। अब 1800 पिक्स जो हैं वो हम लोगों ने बनानी है, तो हम लोग क्या करते हैं कि ये जो हमने टेम्पलेट फाइल सेव की थी ना, इसको फाइल को सेव एज कर लेते हैं पहले अपने फाइनल लूम फाइल के डिज़ाइन के तौर पर। आखिर में हमने जो प्रोड्यूस करना होता है वो लूम फाइल होता है, ठीक है। इसको मैंने मोटिव लूम फाइल के नाम से सेव किया उसी टेम्पलेट को। अब मैंने चूंकि अपने डिज़ाइन अपनी जो मैंने वीव बनानी है वो 1800 पिक्स पे होगी, तो मैं इसको डिज़ाइन को चेंज करता हूँ, और मैं इसे कहता हूँ कि भाई डिज़ाइन को चेंज करो, इसकी ये जो एस्पेक्ट रेशो को जो ना ख़त्म कर देता हूँ और 1800 पिक्स इसमें बढ़ा देता हूँ मैं। अब मेरा डिज़ाइन 1800 पिक्स का लंबा हो गया, और 1344 मेरा वही फॉर्मेट रहा जो कि मेरे जैकार्ड डिस फॉर्मेट का था। अब अगर आप देखें तो इसका वो वाला पोर्शन जहाँ पर हमारे पास बाकी चीज़ें हैं, और वो वाला पोर्शन जहाँ बॉडी वाला पोर्शन है, मुझे इसको फाइल को दोबारा खोलना पड़ेगा, ये थोड़ा सा सही नज़र नहीं आ रही है, तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ, पहले क्लोज कर देता हूँ। इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है, हो ये रहा है कि हम लोगों ने वो 1800 पिक्सल का ये 1800 पिक्सल वाला हमने अपनी फाइल ही खोल ली है। मैं मुझे ना ये दोबारा और आने खोलना पड़ेगा एक दफा। हुआ ये है कि हम लोगों ने उसी एक पिक्सल को हमने उतने लेंथ में कन्वर्ट कर लिया जितनी हमारी रिक्वायरमेंट थी उसको कन्वर्ट करने की, ठीक है। तो अगर मैं इसको किसी और सॉफ्टवेयर में खोल के पहले सेव एज कर लूँ तो मे बी ये ठीक हो जाएगा। टेम्पलेट फाइल में थोड़ा सा मसला आया, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि पिक्सल इसके सही तरह से री
वापस नहीं आते हैं, तो मैं इसको खोलता हूँ। एक और ग्राफिक्स ग्राफिक का एक और प्रोग्राम है, मैं इसमें अपने खोलता हूँ अपना लूम फाइल। इसको मैं सेव एज कर लेता हूँ। BMP के तौर पर, ताकि मेरा फाइल की जो है ना रीसेट हो जाए वैल्यूज। इसको ओके करता हूँ, सेव। अब अगर मैं इसको खोलता हूँ यहाँ पर, हम लोग इसी के साथ इसी को करते हैं। असल में यहाँ सिर्फ इसके डिस्प्ले का मसला है, वैसे फाइल में प्रॉब्लम नहीं है कोई। ठीक है, तो अब हमने करना यह है कि जो हम लोगों ने अभी देखा था कि हम लोगों ने, मैंने आपको कहा था कि हम लोग 1800, हम लोगों ने 1072x1800 के अंदर वो हमने अपना वो डिज़ाइन बनाना था। तो हमने जो मोटिव चूज़ किया था कि हम लोग ये वाला मोटिव इस्तेमाल करेंगे, इसको लोड कर लेते हैं। पिक्चर डेस्कटॉप पे पड़ा हुआ था। ये मोटिव लेट्स वो हमने एक शर्ट में इस्तेमाल करना था। ठीक है, और वो अब देखें, अब हमारे पास जो हमारा जैकार्ड का जो हार फॉर्मेट है वो तो है 1344, लेकिन इसमें जो बॉडी का पोर्शन है, इसमें जो बॉडी का पोर्शन है, जो बॉडी का पोर्शन है वो है हमारे पास 1072, उसके विड्थ है, और हमारे कपड़े के जो वेफ्ट हैं अभी कैलकुलेट किए थे हमने, जो आ रहे थे 1800, ये यानी कि 30 इंचज था इंटू 60 पर इंच था, तो 1800 वेफ्ट आ रहे थे उसके। तो हम लोग इसी तरह से यहाँ पर एक नई फाइल खोलते हैं, दैट इज 1072x1800। ठीक है, ये हमारा टोटल साइज था। तो अब हम लोग इसी तरह से, जैसे हम लोगों ने पहले वो NTO का लोगो बनाया था, हमारे पास जो इमेज बना हुआ है पहले से वो इसके अंदर हम फिल कर लेते हैं। तो हमारे पास इमेज है, हमारे पास देखिए यहाँ स्टैम्पिंग से जाके वो इमेज हम उठाते हैं, वो इमेज हमारे पास पड़ा हुआ है डेस्कटॉप के ऊपर, यहाँ पर था फ्लावर आइडियाज में PNG, ये इमेज पड़ा हुआ। अब ये इमेज हम लोग इसमें फिल कर देते हैं, तो ये हमारे हर जगह पर वो फिल हो गया। एक चीज़ का केयर करना पड़ेगा, मैं इस वक्त नहीं कर रहा कि आमतौर पर आपकी जो ये जो फ्लावर की डायमेंशन होती हैं, ये आपके जैकार्ड की विड्थ में और लेंथ में, जहाँ अगर आप उसको पूरा ऑल ओवर हर जगह पर लेके आना चाह रहे हैं, वो उसको पूरा पूरा डिवाइड करना चाहिए। इसको पहले रीसाइज करके आप ऐसा कर लेंगे कि वो पूरा पूरा डिवाइड करें, वरना ये डिज़ाइन जब बार बार रिपीट होगा, अगर रिपीट जैकार्ड है तो ये पूरा कटा हुआ आएगा, पूरा नहीं आएगा। तो इसको आपने केयर कर लेना है, मैं अभी उसकी तरफ आपको नहीं लेके गया हूँ, ये गलती है इसमें, लेकिन ये आप ठीक कर सकते हैं मेरा ख्याल है। तो अब ये आ जाएगा, जैसे हम लोगों ने लोगों के अंदर कलर फिल किए थे वैसे ही हमारे पास, अगर हम लोग यहाँ पर आए तो अब हमारे पास इमेज में अनयूज्ड कलर, ये तीन कलर के हमारे पास हैं, तो हम तीन कलर में तीन हम लोग इफेक्ट ले सकते हैं। तो उसी तरह से हम लोग यहाँ से अब ये देखें
हम लोग एक एक वीव ले लेते हैं जो लाइट कलर की है, इसको हम लोग फिल करते हैं अपने वाइट वाले पोर्शन में, तो ये जहाँ जहाँ ये वाइट पोर्शन था ये फिल हो जाएगा। फिर हम लोग इसके बाद कोई एक और थोड़ा सा स्टेप ले लेते हैं, इसके बाद वीव वाला जो था जैसे फॉर एग्जाम्पल ये था 5 and 13 हमने फिल की थी, 5 and 13 का जो नेक्स्ट वर्जन है मे बी हम लोग ये वाला ले लेते हैं, ठीक है ये लाइट कलर ये वाला ले लेते हैं, ये हम लोग फिल कर देते हैं अपने हमारे पास जो दो कलर हैं, हमारे पास जो दो कलर हैं उसमें से ये जो लाइट वाला कलर है लाइट ब्लू वाला कलर है इसमें हम फिल कर लेते हैं ये जो हमने स्टैम्प यूज की है अभी ये वी में फिल कर लेते हैं। उसके लिए हम इसको बड़ा करते हैं इमेज को, और जो लाइट ब्लू वाला एरिया है वहाँ हम लोग क्लिक करते हैं, तो लाइट ब्लू वाली इमेज अब क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये वाली वीव साइन हो गई इसको। अब जो थर्ड स्टेप में हम लोग डार्क वीव वाली है वो लेते हैं और वो इस डार्क ब्लू वाले रीजन में सिलेक्ट करते हैं, तो यहाँ पर यह साइन हो गई। तो अब हम लोगों ने अपने वो मोटिव को वीव की फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया, इसको हम लोग सेव एज कर लेते हैं, इसको सेव एज कर लेते हैं यहाँ पर डिज़ाइन के तौर पर, और डिज़ाइन में इसका नाम सॉरी इसको हम लोग बॉडी की वीव के तौर पर सेव कर लेते हैं, यहाँ फोल्डर बना लेते हैं बॉडी वीव। अब बॉडी वीव हमने सेव कर दिया, इसी तरह से हम लोग अब हम लोग ये वाला मोटिव जो है ना अपने इस डिज़ाइन में फिल करना चाहेंगे, ठीक है। तो हम लोग इस डिज़ाइन में अब आने के बाद जो हम लोगों ने टेम्पलेट फाइल बनाई थी, हम इसे कहते हैं भाई कि आप हमारा जो ये वाली जो फाइल हमने अभी बनाई है इसका नाम था हमने बॉडी वीव रखा था, और आप पेंट के अंदर बॉडी वीव ये वाली बॉडी वीव जो है ये फिल कर दो, बकेट फिल कर दो इस कलर के अंदर, इस कलर जो कलर जहाँ जहाँ होगा वहाँ फिल हो जाएगा। तो हमने इसके सबसे बॉटम में क्लिक करना है, यहाँ हम नज़र रखेंगे तो जहाँ ये बिल्कुल नीचे हमने क्लिक करना है इसको, असल में ये जो है ना आरा पेंट ये मैं यूज कर रहा हूँ आरा पेंट वर्जन 6। तो इस तरह की प्रॉब्लम अगर आए तो मैं आमतौर पे ये करता हूँ कि इसका एक पुराना वाला वर्जन है आरा पेंट 4 या 5, तो उसमें जाके मैं इसको खोलता हूँ तो ये ठीक हो जाता है। बाज़ दफ़ा ये इसमें बग है, ये मसला आ सकता है, इस मसले को हल करने का तरीकाकार ये है कि आप इसको फाइल को पुराने वाले वर्जन में खोल लें। अभी इस वक्त मेरे पास यहाँ पड़ा हुआ है लेकिन मुझे थोड़ा तलाश करना पड़ेगा, तो मैं इसका जो फाइनल वर्जन है ना वो साथ साथ आपको दिखाता जाता हूँ दूसरे वाले सॉफ्टवेयर में। एक क्वेश्चन है, हाँ जी, ये वीव्स कैसे अलॉट करनी है और हाउ टू नो किस कलर को कैसी वीव असाइन करनी है, ये जो कह रहे हैं दोबारा रिपीट करते हैं जरा। अच्छा, वो कलर ये कलर का वीव कलर को कैसे अलॉट करनी है, देखें हम लोग इमेजेस के साथ प्ले कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा कोर जो लाइन है इस पूरी प्रेजेंटेशन की वो ये है कि हम लोग इमेजेस को से हुक्स कंट्रोल करते हैं। एक जो इमेज का एक पिक्सल है ना वो एक हुक का एक मूवमेंट अप या डाउन कंट्रोल करता है, तो हम लोग हर एक पिक्सल को एक वीव दे देते हैं, तो इस तरह से हमारा जो कपड़ा है वो वोवन शक्ल में आ जाता है और वीव जो है ना वो रिसिमुलेट हो जाती है हमारे कपड़े के अंदर। तो अब कलर कौन सा देना होता है, अब हम ये जो चीज़ है कि जो हमारे जो वीव्स होती हैं साटिन वीव है फॉर एग्जांपल, मुख्तलिफ जो वीव्स होती हैं हम लोग यहाँ से वीव से देख सकते हैं कि फॉर एग्जांपल ये एक 16 इंच की साटिन वीव है, जैसे जैसे हमारे पास वेफ्ट का फ्लोट छोटा हो रहा है, ये देखें यहाँ वेफ्ट का फ्लोट 15 धागों का है, यहाँ वेफ्ट का फ्लोट जो है ना वो एक फ्लोट कम हो गया,
14 धागों का रह गया, फिर 13, 12, 11, और यहाँ तक पहुँचने के बाद वेफ का फ्लोट सिर्फ 1 का रह गया, वह आपका फ्लोट बड़ा हो गया। तो हम लोग एक कलर से दूसरे कलर के अंदर ट्रांसफर कर रहे होते हैं, वीव दे के, वीव जो होती है वो अल्टीमेटली कलर नजर आता है। लेट्स सपोज अगर आपके पास यहाँ पर वार्प वाइट कलर का, वार्प यहाँ ब्लैक कलर का है और वेफ्ट वाइट कलर का है, तो आपको ज्यादातर ब्राइटेस्ट कलर नजर आएगा। दिस इज दी 16 एंड की वीव इस्तेमाल करते हुए ब्राइटेस्ट कलर आप ये अचीव कर सकते हैं। अगर आपके पास लेट्स सपोज मैरून कलर है वार्प में और वेफ्ट में वाइट कलर है, तो ये पिंक स्टोन में या लाइटेस्ट ब्राउन, लाइटेस्ट जो है ना वो मैरून कलर में चला जाएगा। जैसे जैसे आप वेफ्ट का फ्लोट बढ़ा रहे हैं, यानी कि सॉरी वार्प का फ्लोट बढ़ा रहे हैं, वेफ्ट का फ्लोट कम कर रहे हैं, तो वाइट चूंकि वेफ्ट में इस्तेमाल कर रहे हैं उसका इफेक्ट कम होता जाएगा और वार्प का कलर नुमाया होता जाएगा। तो बेसिकली आप वीव दे के आप मुख्तलिफ शेड्स बना रहे हैं कलर्स के, वार्प और वेफ्ट के इंटरेक्शन से। जो वेफ्ट का कलर है और जो वार्प का कलर है, वो वीव कौन सी चीज़ को ज़्यादा नुमाया कर रही है, वो वाला कलर दूसरे के कम्बिनेशन के साथ नज़र आएगा। तो इस तरह से आप कलर चूज़ करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल इस पिक्चर में मैंने जो डार्क कलर था ना, उसको मैंने वाप ज़्यादा वाप फ्लोट वाली वीव दी है। जो लाइट कलर था ना, वो उसको ज़्यादा वेफ्ट फ्लोट वाली वीव दी है। तो अगर मैं डार्क कलर का वाप इस्तेमाल करूँ और लाइट कलर का वेफ्ट इस्तेमाल करूँ, तो बिल्कुल यही चीज़ कपड़े में बनेगी, इसी तनासब से शेड आएगा कपड़े के अंदर। तो अगर मैं इसके उलट कर दूं, तो फिर ये जो लाइट का लाइट कलर है वो ये बाउंड्री में चला जाएगा और डार्क कलर का जो है ना ये बाकी जगह पर ट्रांसफर हो जाएगा। तो इसलिए जो वीव्स हैं वो कलर वाप है, वेफ का कलर शो करना होता है उन्होंने, लेकिन उसका जो फ्लोट साइज़ है वो उसकी स्ट्रेंथ को या डेप्थ को शो करता है। ज़्यादा फ्लोट होगा तो आप ज़्यादा नंबर ऑफ शेड्स बना सकते हैं। मैंने अभी सामने आपके सामने 5 का फ्लोट लिया था, तो 4 शेड बने थे। 16 की आप 16 का आप लेते हैं साटीन या साटिन, तो आप 15 शेड्स बना सकते हैं दो कलर्स के। तो हम लोग इसमें एक्स्ट्रा वेफ्ट भी यूज़ करते हैं, एक्स्ट्रा वेफ्ट लेके हम दो वेफ्ट इस्तेमाल कर सकते हैं अल्टरनेट, और दो वेफ्ट के शेड्स जो है ना वो एक वाप के साथ, या अगर वाप के धागे दो हैं तो इस तरह से आपके पास 4 कलर हो जाएंगे, और 4 कलर के आप 4x14 कर लें, यानी 2x14 कर लें, 28 कलर आप बना सकते हैं दो दो कलर को मिक्स करके। और अगर आप तीसरा कलर भी बीच में ले आएँ, तो इस तरह से आप काफ़ी सारे शेड्स बना सकते हैं दो कलर्स को, वेफ्ट के और एक वार्प के इस्तेमाल करके, या वार्प में भी कलर इस्तेमाल करते हैं तो काफ़ी सारे शेड्स बना सकते हैं आप। तो ये वीव और वाप का कलर जो है ना वो मिलके वो शेड्स प्रोड्यूस करता है। अब ये देखें, जैसे मैंने असल में थोड़ा सा ये फॉल्ट आ गया, मेरे पास दूसरा वर्जन भी शायद यहाँ के पड़ा हुआ है। लेट मी सर्च, यहाँ मेरे पास इट विल बी हेयर, पेंट 5 पड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये अगर मैं पेंट 5 कर लूँ तो मे बी इसमें सही खुलेगा। तो इसको मैं फाइल को सेव करके बंद कर देता हूँ, इसको मैं बंद कर देता हूँ। तो अभी ये पेंट 5 में खोल के देखते हैं, भी ठीक खुल जाएगा। तो पेंट 5 मैंने खोलना चाह रहा हूँ इसको, फाइल लोड पिक्चर, और हमारे डेस्कटॉप के ऊपर बोर्ड हमने अभी खोला था, लूम फाइल खोली थी, लूम फाइल में हम लोगों ने ये वाली फाइल खोली थी। ओपन करते हैं इसको, तो खुला नहीं इसके अंदर, मे बी ये इंस्टॉल नहीं है इसलिए प्रॉब्लम है इसके अंदर।
5, 6 क्रैश कर गया ये. ये ARA Paint 5 जो है ना, ये मैंने इंस्टॉल नहीं किया हुआ, इसकी सिर्फ फाइलें वैसे रखी हुई हैं, मे बी शायद इसलिए नहीं खुला है ये. ये खुल गया अभी, अगर मैं दूसरी वाली फाइल खोलता हूँ तो ये खुल गया अभी, इसमें खुल गया है और ब्राउजिंग कर रहा है. तो ये इस तरह से खुलेगा, इसमें अगर ARA Paint 5 आप इंस्टॉल कर लेते हैं तो वो उसमें ये ठीक खुल जाएगा. पर मेरा बताने का मकसद ये था कि लास्ट चीज़ रहेगी, मैं वो आपको करके तो उसकी फाइनल शक्ल दिखा देता हूँ. तो इसी को मैं खोलता हूँ. अब जब मैंने अपने ARA Paint 5 जो है ना, वो उसमें वो खुल जाता है, लेकिन वो इंस्टॉल सही नहीं किया हुआ ना, इसलिए इसमें प्रॉब्लम है. बहरहाल अब ये है कि हम लोगों ने बॉडी वाला पोर्शन इसको असाइन कर दिया है. इसी तरह से हमारे पास ये किनारे वाला पोर्शन था, इसको हमने वीव असाइन करनी है. किनारे वाले पोर्शन में हम लोग इसी तरह से वीव असाइन कर सकते हैं. ये देखें, हम लोगों ने जैसे बाकी वही वीव्स खोली हैं, हम लोगों ने यहाँ पर किनारे की वीव भी सेव की हुई है. वीव्स के अंदर जाएँ तो हम लोग आमतौर पर 3x1 या 2x1 की वहाँ पर असाइन करते हैं. ये हम लोग इसी तरह से इसको किनारे में असाइन कर देते हैं. और असाइन करने के बाद जो हमारा पोर्शन था, अब मैं आपको ना इसी को सेव पिक्चर करता हूँ. इसको बाकी जो काम है ना, वो हम लोग इसमें मैं यहाँ करके दिखा देता हूँ. ARA Paint 5 अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो उसमें ये ठीक ठीक काम करेगा. इस वक्त मेरे पास इंस्टॉल नहीं है, वरना मैं आपको उसमें दिखाता. तो मैं इस पे खोलता हूँ, फाइल ओपन. अभी हम लोग काम कर रहे थे इस फाइल पे, मोटिव लूम फाइल. ठीक है, ये देखिए हमने हमारी ये फाइल इस तरह से लूम पे जाएगी. अब इसमें इसमें जो ये इसमें ये है कि जब हम लोग किसी और सॉफ्टवेयर में काम करते हैं तो ये एंटी अलाइजिंग हमें बंद करना पड़ता है. एनालाइजिंग जो है ना, वो हमारे एक पिक्सल को कंट्रोल नहीं करता, बल्कि वो उसके सब पिक्सल या उसके पिक्सल को स्प्रेड करता है. तो हम लोगों ने उसको एंटी अलाइजिंग यहाँ पर ऑन किया होता है. ठीक है, और पिक्सलेटेड क्वालिटी हम लोगों ने यहाँ पर शो करनी है. तो अब ये जो हमारा जो इसके अलावा यहाँ पर था ना, ये जो शुरू प्रीवाइंडर थे, हमें यहाँ पर लेट्स बोथ एक ही वेफ्ट चाहिए. तो ये हमारे पास हमें सिर्फ यहाँ पर एक पिक्सल चाहिए, एक कॉलम चाहिए, बाकी कॉलम नहीं चाहिए हमें. तो यहाँ से हम लोग ये सिलेक्शन टूल लेते हैं. और यहाँ पर हम लोग इसको ब्राइट कलर इसमें फिल कर देते हैं. और इसको अनसेलेक्ट कर देते हैं. और जो हमारी जो पहली वाली जो पिक्सल है, इसको भी ब्लैक कलर का कर देते हैं, जो कि हमारा इमेज अल्टीमेटली ब्लैक एंड व्हाइट होगा. तो हम लोगों ने इसके अंदर भी इसको ब्लैक फिल कर देते हैं. अब हमारे पूरा पहला कॉलम जो है ना, वो ब्लैक है. इसका मतलब है कि हम लोग इसको बता रहे हैं कि हमारा सिर्फ पहला प्रीवाइंडर काम करेगा और एक ही वेफ्ट सारे डिजाइन में इंसर्ट होगा. यहाँ कुछ पोर्शन रह गए हैं, तो हम लोग इसको यहाँ शेप से ले लेते हैं, सिलेक्ट कर लेते हैं. क्या हुआ,
तो यहाँ हम लोग इसको शेप से इसको फिल कलर ले लेते हैं ब्लैक, हम लोगों ने वाइट फिल करना है। तो ये हम लोग इसको, ये पूरा जो हमारा पहला जो कॉलम था वो ब्लैक हो गया। इसका ये 27 नंबर हुक जो है ना, ये होती है टैरी के लिए, क्योंकि हम लोग ये डिज़ाइन टैरी में नहीं बना रहे हैं, हम लोग ये कपड़े के लिए बना रहे हैं, तो हमें ये वाली वेट नहीं चाहिए। तो इसमें भी हम लोग वाइट फिल कर देंगे, इसको ख़त्म कर देंगे। अब हमारा पोर्शन रहा कि डेंसिटी वाला, हमने 60, हम सोचा था 60 डेंस पर 60 पिक्स पर इंच बनाएंगे। तो 60 पिक्स पर इंच बाइनरी में किस तरह से होते हैं, हमें इसको फंक्शन को बाइनरी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो बाइनरी की इन्फॉर्मेशन देने के लिए 60 के लिए 60 यहाँ लिखते हैं हम लोग डेसिमल में, तो ये बाइनरी में बनता है 11100, 4 दफ़ा 1 है, फिर 0 0। अब 4 दफ़ा 100 जो है ना, वो असल में क्या बनेगा कि असल में जब हम लोग बाइनरी फंक्शन में करते हैं तो वो बिग एंडियन होता है, वो स्टार्ट 11100 की बजाय 00111 होगा। तो हम लोग इसको पहले दो बिट हैं वो 00 हैं, तो 00 का मतलब है कि वो वाइट हो जाएंगे हमारे पास। तो अगर यहाँ से मैं पेंसिल टूल ले लूँ ये वाला, तो होगा ये कि ये पहला वाला जो कॉलम है ये भी ख़त्म हो जाएगा। 0 का मतलब है कि वो यहाँ पर ब्लैक का मतलब 1 है और 0 का मतलब वाइट है, तो पहले दो कॉलम 00 हो जाएंगे, ये वाइट वाइट हो जाएंगे। ठीक है, तो ये दोनों वाइट हो गए, और उसके बाद फिर आ जाएंगे 4 दफ़ा ब्लैक आ जाएगा, 1 2 3 4 दफ़ा ब्लैक आ जाएगा, और फिर बाकी सारे जो है ना वो हमारे पास 00 ही हैं, तो इनको हम ख़त्म कर देंगे। तो ऐसे, तो ये जो अब है हमारे पास, ये जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये हम लोग वर्टिकली हर वेफ्ट के अगेंस्ट हम लोग इसको अप्लाई कर देंगे। तो ये काम वहाँ पर ज़रा आसानी से हो जाना था, बस वो मेरे पास आरा पेंट 5 में इस वक्त इंस्टॉल नहीं है, मुझे पता नहीं था कि इसमें क्रैश हो सकता है, वरना आई वुड बी रेडी। तो आप उसको आरा पेंट 5 में ट्राई कर सकते हैं, तो वो ठीक हो जाएगा। बहरहाल मैंने आपको यहाँ पर आज ये करने के बाद, जब मैं ये इसको कंप्लीट कर लूँगा, तो यू वुड सी कि मेरा इमेज जो है वो ब्लैक एंड वाइट फॉर्म में है, उसमें सिर्फ दो तरह के इमेजेस, दो तरह के पिक्सल्स हैं, वन इज़ ब्लैक और वन इज़ वाइट, दैट इज़ मोनोक्रोम। तो हम जैकार्ड को जो इमेज देते हैं, जिसको रीड करके वो अपने हार्नेस और पे अप्लाई कर सकता है और बाकी इन्फॉर्मेशन मशीन के साथ कम्युनिकेट कर सकता है, तो दैट वुड बी, दैट इन्फॉर्मेशन इज इन ब्लैक एंड वाइट मोनोक्रोम, अप एंड डाउन की फॉर्म में होती है। तो अब ये, नाउ वी हैव दिस इमेज, अब देखें ये ब्लैक एंड वाइट की फॉर्म में है, तो ये जो डिज़ाइन है अब हम लोग फीड कर सकते हैं इसको जैकार्ड में, इसको यही 1344 वाला जैकार्ड जो होगा, जिसकी यही कॉन्फ़िगरेशन थी जो हमने यहाँ पर देखी, अगर उस पर चलाएं तो यही डिज़ाइन इस तरह से ये कॉन्फ़िगर हो जाएगा, बन जाएगा। इसको सेव एज कर लेते हैं, सेव एज कर लेते हैं यहाँ पर BMP, ठीक है, और BMP में हम जब सेव करेंगे इसको, मे बी इसको एक फाइल का नाम एक अप कर लेते हैं, वन कर लेते हैं, सेव। तो डीथरिंग इसमें 0 कर देते हैं, हमें डीथर नहीं करना है इसको, ठीक है, और इवन 2 बिट होना है इसको, और ये 2 बिट की ऑप्शन यहाँ हमारे पास अवेलेबल नहीं है, इसको हम ओके करते हैं अगर, तो ओके करने के बाद एक दफ़ा इसको आर अप पेंट में खोलते हैं, अब अगर फाइल ओपन, ये लूम 1 फाइल जो हमने अभी बनाई है वहाँ पर वो है, ये इसे ओपन करते हैं, इसमें उसका मसला है, लेकिन आप देखें हमारे पास यहाँ कलर सिर्फ 2 है, ये मोनोक्रोम इमेज है, इसके लिए मैंने यहाँ खोल के आपको दिखाया है। तो हमारा ये जो इमेज है ये कन्वर्ट हो गया है हमारे उस फॉर्मेट में, जिसमें हम लोग ये फीड कर सकते हैं सॉफ्टवेयर को, जैकेट हार्नेस को फीड कर सकते हैं। तो
इसके साथ मैंने आपको ये आज एक एग्जांपल सॉल्व करके दिखा दी है। तो अब हाँ, अब हम लोग कोई भी डिज़ाइन हो उसको हम लोग बना सकते हैं अपने हार्नेस और प्लान के मुताबिक, हम लोग उसे कन्वर्ट कर सकते हैं, मशीन की इंफॉर्मेशन डाल सकते हैं और अगेन जो है हम लोग उसको, दिस इज ऑल अबाउट व्हाट आई वांट टू टेल यू। अब आपको कोई क्वेश्चन है तो मैं उसको रिप्लाई करना चाहूँगा। अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा कि हमारे पास सैम्पलिंग फैसिलिटी भी मौजूद है जकार्ड की इन एनटीयू। तो इंडस्ट्री से अगर कोई पार्टिसिपेंट्स हैं तो वो ये फैसिलिटी अवेल कर सकते हैं एट मिनिमल कॉस्ट। और उस्मान साहब अगर कुछ आप ऐड करना चाहें तो इसमें ऐड कर दें। ये जो मैंने अभी आपको बताया ये सिंपल जैक डिज़ाइन है, इसमें सिंपल एक तरह का वार्प और एक तरह का वेफ्ट है। आमतौर पर हम लोग एक से ज़्यादा वेफ्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। जब हम लोग एक से ज़्यादा वेफ्ट इस्तेमाल करते हैं तो हमें उसको एक्स्ट्रा वेफ्ट डिज़ाइन कहते हैं। एक्स्ट्रा वेफ्ट डिज़ाइनिंग थोड़ी सी डिफरेंट होती है, उसमें सिंपल वीव हम लोग यहाँ देने की बजाय हमें कम्बाइंड वीव्स बनानी पड़ती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं एक मैं अगर आपको वीव बना के दिखाऊं, लेट्स सपोज हम लोगों ने फाइव एंड की सार्टिन ही बनानी है, लेकिन अगर वो डबल वेफ्ट में बनेगी, एक्स्ट्रा वेफ्ट में बनेगी, तो हम उसको दो डबल उसके वेफ्ट होंगे, हाइट उसकी डबल होगी, विड्थ उसकी फाइव ही रहेगी। तो इसको ज़रा अगर मैन्युअली हमें बनाना पड़ेगा तो उसको थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो वो कम्प्लेक्सिटी जो है ये, चूँकि ये आरा पेंट का ये जो वर्जन है ये सिर्फ, ये असल में एक सिर्फ इस काम के लिए कि आप इमेजेस को हैंडल कर सकें। आरा पेंट का जो फुल फ्लैट सॉफ्टवेयर है, जो इसके अलावा जिसमें वीव भी इन्वॉल्व है, जिसमें जैकार्ड भी इन्वॉल्व है, डॉबी भी इन्वॉल्व है, वो इसके अलावा पोर्शन है, लेकिन वो बाई प्राइस है, आपको परचेज करना पड़ेगा। मैंने सिर्फ एक वे अराउंड बताया यहाँ पर कि आप इसी सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करते हुए एक बुनियादी फंक्शनैलिटी और जैकार्ड की फाइल जनरेट करना का जो सॉल्यूशन है सिर्फ वो प्रेजेंट किया है। आरा आरहाने या आरा पेंट बुनियादी तौर पर लूम फाइल क्रिएट करने के लिए नहीं बना है, वो सिर्फ इमेजेस को हैंडल करने के लिए बनाया, इमेजेस को प्रिपेयर करने के लिए बनाया, ताकि वो आगे बाकी सॉफ्टवेयर के साथ मिलके फाइल बनाई जा सके। लेकिन मैंने यहाँ पर एक वे अराउंड बताया कि विद फ्री सॉफ्टवेयर यू इवन कैन कंट्रोल दी जैकार्ड। तो अगर आपके पास सारी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन हो तो इसको इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं डिज़ाइन के अंदर। तो मैं अभी आपको एक डिज़ाइन बना के दिखाने लगा था जो कि एक्स्ट्रा वेफ्ट का होगा। सर एक क्वेश्चन है, मैं पूछ लूँ? जी पूछें पूछें। अच्छा, व्हाट इफ आई हैव अ स्मॉल लूम जिसमें मैक्सिमम 6 कलर्स चल सकते हैं एंड आई नीड अ डिज़ाइन विद मोर कलर्स इंक्लूडिंग 2 पिक्स के साथ अल्टरेशन कैसे करनी होगी इंक्लूडेड टू। आपके पास वेफ्ट कितने हैं? मैक्सिमम 6 कलर्स कह रहे हैं वो, 6 कलर्स चल सकते हैं। 6 कलर चल सकते हैं तो फिर क्या क्वेश्चन क्या है? एंड आई नीड अ डिजाइन विद मोर कलर्स इंक्लूडिंग टू पिक्स के साथ अल्टरनेशन करनी होगी। देखिए टू पिक्स है ना, हां टू पिक्स के साथ अल्टरनेशन करनी होगी। हाँ जी बिल्कुल, टू पिक्स के साथ। देखें अगर लेट्स सपोज आपके पास वार्प वाइट कलर का है या ब्लैक कलर का लेट्स सपोज, और वेफ्ट में आपके पास एक मीडियम सा कलर है, लेट्स सपोज वो रेड कलर है और एक मीडियम ब्लू कलर है, तो अब मीडियम रेड और मीडियम ब्लू को जब आप ब्लैक के साथ मिक्स करोगे तो आप उसके मुख्तलिफ शेड बना सकते हो। रेड के 8 लेट्स सपोज शेड बना लेते हो, 8 आप ब्लू के बना लेते हो, तो यू कैन हैव 16 शेड्स ऑफ रेड एंड ब्लू। तो इनको आप इस्तेमाल मुख्तलिफ रीजन्स में कर सकते हो और इन दो कलर्स में आपका जो डिज़ाइन नज़र आएगा। तो मेरा ख्याल है कि मैंने जवाब दे दिया। अगर आपका मतलब ये है कि दो वेफ्ट इस्तेमाल करके मैं ग्रीन भी ले लूँ, ब्लू भी ले लूँ और इसके अलावा और कलर्स भी ले लूँ, तो आमतौर पर दिस इज़ नॉट द वे। हम लोग वीव का कम्बिनेशन जो है ना वो शेड क्रिएट करने के लिए करते हैं, एक ही कलर के मुख्तलिफ शेड्स जो कि वीव के, जैसे मैंने अभी आपको बताया वैसे आप कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए, मैं आपको ये एग्जाम्पल बताना चाह रहा था यहाँ पे
एक वेफ्ट है वो हम लोगों ने वो लेट्स को रेड कलर का हमने लिया है। यहाँ अगर ये रेड मैं यहाँ बाकी सब में रेड फिल कर देता हूँ, तो एक रेड रेड वेफ्ट है और मे बी एक जो है वो ग्रीन वेफ्ट है। ठीक है, तो रेड को मैं प्रोमिनेंट करना चाहता हूँ, तो मैं बाकी जो है ना उसके अल्टरनेट जो है ना वो साटिन भर दूंगा। ठीक है, तो ये लेट्स वो ये ऐसे है। अब ये देखें हमारे पास दो वेफ्ट हैं, एक ग्रीन वेफ्ट है जो हर हर सेकंड पिक के ऊपर आ रहा है, और एक रेड वेफ्ट है जो हर ऑड पिक के ऊपर आ रहा है। तो रेड जो है ना वो ब्लैक के साथ कम्बिनेशन में आ रहा है, हालांकि ग्रीन कलर भी वहां पर है। लेकिन अगर मैं इसको इसी वीव को मैं इस तरह से बनाऊं कि ये एक कम्बिनेशन हो सकता है जो रेड और ब्लैक है, ब्लैक वार्प है और रेड है ना वो वेफ्ट है, वन वेफ्ट है, दूसरा वेफ्ट ग्रीन हो सकता है। यहाँ ब्लैक की जगह अगर मैं इसको डिस्प्लेस करता हूँ डिजाइन को, फॉर एग्जांपल अगर ये एक पॉसिबिलिटी है, फाइल सेव एज वीव्स के अंदर ये दो कलर में बनाया मैंने, ये मैंने एक इसको सेव कर दिया ताकि बाद में इस्तेमाल कर सकें। ये एक पॉसिबिलिटी है कि आपने साटीन यूज़ किया हर रेड धागे के ऊपर, साटीन यूज़ करने की वजह से रेड कलर प्रोमिनेंट हो गया है और ग्रीन कलर के ऊपर आपने साटीन यूज़ किया है और वो पीछे की तरफ छुप गया है। तो आप इसके अल्टरनेट कर सकते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल यही जो आपने फंक्शन यहाँ पर फिलअप किया है, तो अगर मैं इसको थोड़ी देर के लिए यहाँ से फिल कर दूँ इसको, अब ये देखें, अब ये उसी उसी को मैंने उल्टा कर दिया है कि अब वाप फेस जो साटिन है वो मैंने रेड कलर पे भर दिया और सटीन मैंने जो है ना वो ग्रीन कलर पे भर दिया। तो दो कलर ले सकता हूँ मैं, प्योर ग्रीन। अब इसमें अगर मैं फ्लोट की लेंथ चेंज करूँगा तो ग्रीन और ब्लैक का मिक्सर बन जाएगा, चार शेड ग्रीन के बन सकते हैं, चार शेड उसी तरह से दूसरी वाले डिज़ाइन जो मैंने बनाया था अभी उसके बन सकते हैं। तो ये आठ शेड बन सकते हैं कुल, चार ग्रीन और ब्लैक के, चार मैरून और दूसरे के। ठीक है, तो ये ऐसे बनाया जा सकता है, ये आप इस तरह से शेड क्रिएट कर सकते हैं। तो बहरहाल ओरिजिनल जो ये एक इसकी लिमिटेशन ये है कि आप ऐसे बना तो सकते हैं, आपको काफ़ी सारी टेक्निकलिटीज बीच में खुद से हैंडल करनी पड़ेंगी, लेकिन आप इसमें सिमुलेशन और प्रीव्यू के कपड़े में किस तरह का नज़र आएगा। इसके अलावा एक और फॉल्ट ये है कि आप में इसको फ्लोट लेंथ होते हैं, जब बहुत सारी वीव्स आपस में मिलती हैं तो ऐसे होता है कि एक धागा कंटिन्यूसली जो है ना वो फेस पे रह रहा है या कंटिन्यूसली जो वो बैक पे रह रहा है, फ्लोट्स कहते हैं उसको। ये फ्लोट्स जो है ना वो बाज दफ़ा प्रॉब्लम करते हैं और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लंबे होने की वजह से कपड़े में बाहर झलकते हैं वो। इनका मसला हल करने के लिए हमें फ्लोट्स को फिक्स करना पड़ता है, तो फ्लोट्स को फिक्स करना इस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करते हुए काफ़ी ज़्यादा टीडियस है, मुश्किल है। तो जो ओरिजिनल सॉफ्टवेयर होते हैं जो सिर्फ जैकेट डिज़ाइनिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, वो फिर उनका फिर रोल इसके अंदर आता है, किया तो जा सकता है यहाँ से भी, लेकिन काफ़ी ज़रा वो मतलब डिफिकल्ट होगा उसको करना। और कोई सवाल है सर? और क्वेश्चन है?
ये है क्वेश्चन सर, अगर हमारे पास 12 कलर का डिज़ाइन है और वाइट बैकग्राउंड है, तो हम कितने कलर के वाप यूज़ करेंगे और कितने कलर वेफ्ट में यूज़ करेंगे? हाँ जी, नेक्स्ट, ये अच्छा क्वेश्चन है। होता ये है कि अगर आपने हम चाहते हैं कि हम किसी एक तस्वीर को जैकार्ड की किसी एक तस्वीर को कन्वर्ट किसी एक पिक्चर को जैकार्ड में कन्वर्ट करना चाहते हैं। अब मुझे तो 12 कलर्स जो है ना वो हम लोग देखें दो तरह से कर सकते हैं। जैसे अभी हम लोगों ने आज किया है ना, ये वाला डिजाइन किया है अभी हम लोगों ने, जैसे ये एनटीयू का हमने भी डिजाइन देखा था। एनटीयू हमारे पास ये 5 कलर में था, हम इसको 12 कलर में भी बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एनटीयू के एन का और कलर कर दें, टी का और कलर कर दें, यू का और कलर कर दें। आप जितने ज्यादा कलर इस्तेमाल करेंगे उतनी जगह आप वी असाइन कर सकते हैं। जितने ज्यादा वी असाइन कर सकते हैं उतनी तरह का आप टाइप ऑफ शेड या कलर शेड आप अचीव कर सकते हैं उससे। तो जो कलर कितना कितने तरह के कलर एक्चुअली नजर आएंगे, ये नंबर ऑफ वार्प पे डिपेंड करता है कि वार्प का धागा किस कलर का है और वेफ्ट का धागा किस तरह का है। और फिर उन कलर के जो डेप्थ है वो वीव से आप अचीव करते हैं। आप अगर चाह रहे हैं कि 12 डिफरेंट कलर के धागे, एक लाल, पीला, नीला, हरा, काला, मेरून वगैरह जो है ना सारे नजर आए उसके अंदर, तो इतने कलर के धागे कहीं ना कहीं से आने चाहिए। और फिर वीव इस तरह की होनी चाहिए कि वो उनको प्रोमिनेंट बनाए उस जगह पर जहां पर वो धागे नजर आए। तो इस तरह जितनी जितने नंबर ऑफ कलर्स आप बढ़ाते हैं कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती है और फिर उसको इजीली हैंडल करना मुश्किल हो जाता है आपको। तो आमतौर पर ही होता है कि अगर आपने 4 कलर वाप के ले लिए हैं जो अल्टरनेटिव 1x1 हैं, और 4 कलर वेफ के ले लिए जो अल्टरनेटली 1x1 के हैं, तो अब आपके पास 16 जो धागों के कॉम्बिनेशन है और बेशुमार वीव के कॉम्बिनेशन ले सकते हैं जिनसे आप मल्टीपल कलर्स का इफेक्ट ले सकते हैं अपनी ड्राइंग के अंदर। तो इवन जो स्कॉट वीव सॉफ्टवेयर है उसके अंदर अगर आप उसको कोई पिक्चर दें तो वो आपको 4 वाप के और 4 वेफ के कलर सजेस्ट करके बहुत रियलिस्टिक जो है ना वो रिप्रोडक्शन कर सकता है डिज़ाइन की। वो इसी तरह से करता है कि वो मैनी टाइप्स ऑफ वीव्स जिसमें मल्टी लेयर के कॉन्सेप्ट्स हैं कि भी आप एक कलर को बाजे कर सकते हैं, दूसरे को छुपा सकते हैं, या जिसमें एक्स्ट्रा वेफ्ट के या एक्स्ट्रा वाप के वीव के कॉन्सेप्ट आते हैं कि भी आप कहीं पर वाप को रिप्रेजेंट कर दें, बाकियों को आप कपड़े के बैक पर छुपा दें, और कहीं पर किसी खास वेफ्ट को फेस पे ले आएं और बाकी वेफ्ट जो है ना वो बैक पर छुपा दें। तो इस तरह से जो बहुत सारे जो वीव के कॉन्सेप्ट हैं वो कलर के साथ मिला के आप कैन रिप्रोड्यूस मैनी कलर इन योर डिजाइन। तो मेरा ख्याल है कि मेरा जवाब जो है वो सफिशिएंट था। अगर नहीं है तो दोबारा काइंडली पूछ लें इसको। ठीक है सर। फॉर एग्जांपल सर, ये एक इमेज है, इसके अंदर आप देखें तो असल में यहाँ पर पिंक कलर का एक कलर इस्तेमाल हुआ हुआ है, लेकिन वो एक पिंक के जो शेड है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लाइट पिंक नजर आ रहा है, यहाँ पर ये डार्क पिंक नजर आ रहा है, यहाँ पर ये थोड़ा सा ग्रीनिश पिंक नजर आ रहा है, ये मुख्तलिफ वाप के साथ इंटेंसिटी वीव की इंटेंसिटी चेंज की हुई है जिसकी वजह से वो कलर जो है ना वो ज़रा उसको एम्फेसाइज हुआ हुआ है। ये वैसे तो कोई और ही तस्वीर बनी हुई है, ये तो जैकार्ड नहीं है, लेकिन अगर बने ये जो कलर है वो ये मेरून कलर है, ये 2-3 शेड में नजर आ सकता है वाप के साथ मिलने के बाद। मिसाल के तौर पर ये देखें, ये अगर आप देखें कि प्योर कलर जो है ना वो ये येलो कलर है, एक वाइट कलर है और एक मेरून कलर, मीडियम सा कलर बीच में प्रोड्यूस हुआ हुआ है। तो इस तरह से आप कलर का शेड आप प्रोड्यूस कर सकते हैं जैकार्ड में। फॉर एग्जाम्पल ये येलो है लेकिन यहाँ येलो जो है ना वो दूसरे शेड में कन्वर्ट किया हुआ है इसको, तो ये चीज़ आप में भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। डिफरेंट कलर हर डिफरेंट नजर आए, दैट इज लिटिल डिफरेंट, उसको जरा करना जो है ना इतना आसान नहीं है, मुश्किल है जरा। सर एक क्वेश्चन है जी नवील साहब का। वी लर्न हाउ टू चेंज शेड्स यूजिंग सेम टू कलर्स। आई एम वंडरिंग हाउ टू चेंज कलर्स, नॉट शेड या टोन ऑफ द सेम कलर। मेरे पास हाँ जी, टोन चेंज कर सकते हैं हम लोग।
और अगर कह रहे हैं कलर चेंज करें हम लोग, हाउ डू वी चेंज कलर्स नॉट शेड ऑफ द सेम कलर? हाँ जी, हम लोग कलर तो चेंज नहीं करेंगे, टोन ही चेंज करेंगे ना उसकी, दूसरे रंग के साथ मिला के। वो कलर चेंज करना चाह रहे हैं, शेड या टोन ऑफ द सेम कलर नहीं चेंज करना चाह रहे हैं। अगर आप कलर चेंज करना चाह रहे हैं तो वो कलर या वार्प में या वेफ्ट में अवेलेबल हो तभी चेंज होगा। आपने खुद से कैसे आएगा, नया कलर कहाँ से आएगा? वार्प वेफ्ट से आना है ना कलर, तो ठीक है, कलर वार्प और वेफ्ट से आएगा जब वो मौजूद होगा। वीव के साथ उसका सिर्फ टोन चेंज कर सकते हैं। ठीक है सर, बस लास्ट क्वेश्चन एक ले लेते हैं सर। इफ वी यूज मिक्स्ड वीव डिजाइंस इन द इन अ सेम कलर, हाउ विल इट अफेक्ट द शेड? इफ वी यूज मिक्स्ड वीव डिजाइंस इन अ सेम कलर, हाउ विल इट अफेक्ट द शेड? आपको समझ आया क्वेश्चन? नहीं, मुझे कुछ ज़रा समझ नहीं है इस सवाल की। देखें, अगर मैं फॉर एग्जांपल अगर आपके पास मैं आपको यहाँ बना के एक दिखा देता हूँ। मिक्स्ड वीव डिजाइन यूज करना चाह रहे हैं वो। देखें, मैं आपको शेड शेड का कॉन्सेप्ट सीधा सा है। ये लेट्स सपोज मैं दो कलर लेता हूँ, एक ब्लू और एक ये जो पिंक कलर लेता हूँ। आपको स्क्रीन पे कौन सा कलर नजर आ रहा है? वायलेट मुझे नजर आ रहा है। वायलेट नजर आ रहा है। आप बता सकते हैं कौन सा कलर नजर आ रहा है? ब्लैक एंड वायलेट। अब आपको जरा वाजे फर्क नजर आना शुरू हो गया है। तो असल में एक कॉन्सेप्ट जो है इसके अंदर और भी है कि जो कलर जो है कंट्रास्ट कलर जो है ना, वो अपनी डेफिनेशन जो है ना एक दूसरे के अंदर गुम कर देते हैं अगर आप उसको बहुत छोटा कर देते हैं। Like इस तरह से, तो आप यू कैन प्रोड्यूस न्यू कलर फ्रॉम ऑलरेडी अवेलेबल कलर्स बाय वीव कॉम्बिनेशन, एंड उसकी जो है ना वो पिक्सलाइजेशन कितनी है, कितना छोटा वो जगह पर वो अपने अपने आप को समा रहा है, तो यू कैन प्रोड्यूस अ न्यू कलर। लेकिन दिस इज नॉट ऑलवेज हर वक्त मुमकिन नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं इसी ब्लू को पिंक को लाइट ब्लू से चेंज कर दूँ, स्काई कलर से चेंज कर दूँ, तो इट विल नॉट हैपन। सर वो बेसिकली ये पूछना चाह रहे हैं कि एक ही डिज़ाइन में अगर हम दो वीव्स यूज करते हैं तो उसको उससे शेड पे क्या इफेक्ट आएगा? शेड पे इफेक्ट ये आएगा कि कोई भी वीव हो, शेड पे इफेक्ट ये आएगा कि जिस धागे का फ्लोट ज़्यादा लंबा होगा वो आपके पास ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाएगा, और जिसका फ्लोट जो छोटा होगा वो मतलब वो उसके प्रोमिनेंस ही कम हो जाएगी और नजर आना बंद हो जाएगा। फॉर एग्जांपल, ये कलर है, आप ये देखें यहाँ पर, ये अब छोटा हुआ है तो आपको ब्राइट नजर आ रहा है, लेकिन जैसे ये बड़ा होता है आपको अब डार्कर नजर आना शुरू हो जाता है। ये हमारे आई का इफेक्ट है, हम लोग उसको इस तरह से देखते हैं। लेकिन अगर मैं इसको स्लोट की डिवीजन अनइवन कर देता हूँ, मैं इसके अंदर लाइट कलर ज्यादा कर देता हूँ, अब वो आपको अब आपको उसका कलर जो है ना वो कम्बिनेशन डिफरेंट नजर आएगा। जो पहले जो डार्क का इफेक्ट था ना वो खत्म हो गया, अब बड़ा करने के बावजूद भी लाइट का इफेक्ट नजर आ रहा है, आपको लाइट कलर ही नजर आ रहा है। तो जो जितने भी शेड से मुतलक या कलर से मुतलक क्वेश्चन है ना, उन सबका एक ही जवाब है कि जो फ्लोट लेंथ है ना वो जिस धागे कलर की ज्यादा होगी वो ज्यादा प्रोमिनेंट होगा और उसका इफेक्ट ज्यादा नजर आएगा। और अगर वो बहुत छोटा हो जाता है, हमारी आंख से डिस्टिंक्शन नहीं होती उसके अंदर उसकी बाउंड्री लाइंस की, तो वो एक फ्यूजन क्रिएट करता है और मे बी कैन क्रिएट अ न्यू कलर। ठीक है सर, कंक्लूड करें, बस 5-2 मिनट में कंक्लूड कर दें। बस जी, मैं एक दफा रिवाइज कर देता हूँ कि आज हम लोगों ने मैंने कोशिश की कि आप लोगों को कुछ मैं बता सकूं। मेरे ज़हन में था कि भी हम लोग अप्रोच कर सकते हैं सॉफ्टवेयर को फ्रीली, तो ये आरा पेंट मैं कुछ देर से इस्तेमाल कर रहा था, मैंने कहा मैं आपको ये बताता हूँ, इसलिए मैंने ये वर्कशॉप में एक्सेप्ट किया। ये यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं इसके मैनुअल वगैरह। अब मैंने आपको यहाँ बताया कि भी जैकेट कैसे काम करता है,
और आपके मैकेनिकल जैकार्ड में, इलेक्ट्रॉनिक जैकार्ड में बेसिकली डिफरेंस जो इलेक्ट्रोमैग्नेट की वजह से इमेज के तौर पर या कार्ड के तौर पर आप डिज़ाइन जो है वो फीड कर सकते हैं। फिर मैंने थोड़ा सा आपको ये बता दिया कि कार्ड पंचिंग कैसे होती है एक्चुअली, और जो इमेज होता है उसके मुकाबले में वो हम लोग कैसे बनाते हैं। फिर थोड़ा सा बताया कि हम लोग इमेज जो होते हैं वो LUT टेबल वाला जो इमेज है वो इस्तेमाल करते हैं हम लोग। तो और फिर ये बताया कि कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, फिर मैंने आपको ये एग्जाम्पल सॉल्व करके दिखाई, और आखिर में मैंने आपको लूम की कॉन्फ़िगरेशन के मुताबिक जो है ना वो लूम की फ़ाइल बनाना BMP के फॉर्म में कैसे मुमकिन है वो बताया। इसके अलावा अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझे किसी वक्त भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे यूनिवर्सिटी के कॉन्टैक्ट पे, या आप यहाँ पर ये मेरा जो फैब्रिक टेक्नोलॉजी का यूट्यूब का चैनल है यहाँ क्वेश्चन कर सकते हैं, या ईमेल कर सकते हैं usmanti@gmail.com। थैंक यू वेरी मच। ऑलराइट, थैंक यू वेरी मच उस्मान साहब का, बहुत शुक्रिया उन्होंने हमें टाइम दिया। लाइव रिकॉर्डिंग्स जो हैं वो आई डोंट थिंक इट्स अवेलेबल, बट आप ये लेक्चर्स जो हैं ऑनलाइन, आपको मैं एक लिंक भेज दूंगा, ये अवेलेबल है। ठीक है, थैंक यू उस्मान साहब, बहुत शुक्रिया। ओके, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।